Jai Shri Mataji. We all bow down to Shri Mataji and take bandhan. Three mantras. Shri
Shakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo. Comfortable now, and that you are enjoying the food as well. Also, we are approaching the fag end of our tour. This tour was arranged, as you know, like a journey through your Sushumna Nadi. At different points, different chakras. In the same way, we have passed through various places and have now reached Ganapatipule, where we have to get our Sahasrara fully drenched with blessings of Sri Ganesh. As you know, Sahaja Yoga is a very subtler happening within us. It's a very subtler happening, and this subtler happening gives you sensitivity to divine joy. When you start getting divine joy, you don't care for any comforts, you don't care for all worldly type of pleasure-giving things. To you, this becomes the most important thing and the only thing. Apart from that, you start seeing the truth as it is. When I say you start seeing the truth, many people can misuse this word. I have seen many people saying that they can decide things on vibrations, and they have decided certain things on vibrations, but they commit mistakes. That means they have not yet grown up to that state where they can decide on vibrations. So nobody should arbitrarily decide, but consult the collective, especially your leaders, to find out if whatever decision you have taken, whatever you have thought of, is it all right or not. And one may commit lots of mistakes if you start behaving arbitrarily. The greatest law of Sahaja Yoga is that it is a collective happening. Now, as you have seen here, people are from abroad, people are from Delhi, people are from Calcutta, people from Bombay, people from villages, people from various places. The idea of all of you coming is to create the understanding of the collective. As people start becoming collective and collective, they do not bother others, they do not trouble others, but they give joy to others. They are not bothered about their going and coming, their eating and everything. They just don't behave like mundane, usual type of people. But they are very patient, saburi as they call it. They are in their patience. Now this patience is the most joy-giving thing. Patience gives you the greatest joy. When you are patient, you develop all your qualities. I think in patience you blossom the best. But patience is not be patient, be patient. Patience is also a kind of a state within us, which just is patience. Saburi, as they call it. You just watch and see. Wherever you are, you are. Now, some people are worried that they must get into the bus. Some people are worried they must reach back home. Some people are worried they must get their food in time. According to them, this is discipline. This is not. This is conditioning. But what is the discipline is of patience in Sahaja Yoga, where you watch everything and you are patient.
If you are in the bus, you are there. If you are standing on the road, you are there. If you are walking on the road, you are there. On the contrary, it's a good idea to walk. I wish I could, but I can't, because once I start walking, everybody will fall at my feet. Nobody would spare me. So I'm just imprisoned inside a house, inside a room, all the day long, because I just can't come out. As soon as I come out, I find there are hosts of people standing outside. But your case is not such. You are free people. They are not bound like me. So it's nice to walk a little bit in the evening time. It's a good idea. It's a very good idea. Leisurely you can walk. That will digest your food. The food is rather heavy sometimes. It will make you feel better. And just know that you are walking, that's all. To feel that I have to walk, I have to go there. Once you start thinking, you get exhausted sitting here. Even if you have not walked. So it is important that patience should be made the discipline of life. How much patient we are for anything. For anything. Now as you can see, I have to sit here before I don't come, you cannot start. I have to sit here till you finish. You are all free, you can get up, walk about, come whenever you feel like. I'm not. How do I manage all this? It's through my patience. But patience is my quality, is my nature, which I enjoy the most of all. Now, if I'm sitting here, if nobody's there, I'm enjoying it. If I'm lost somewhere, I enjoy it. If I lost my way, I enjoy it. Because I'm there to enjoy myself. So I think we should make a practice now the moon is out. Beautiful moonlit nights. Try to walk down. Especially the Delhi people must walk. They don't just walk. In Delhi it's all right because you cannot walk about, there's danger and all that. But here it's better. You better walk, your health will improve, Sahaja Yoga will improve, Kundalini will improve, you'll feel much better. That's a good part of this remote place, that nobody sees you, nobody is bothered about. You can live whatever way you like, you can walk the way you like, there's nobody to bother. There's no need to have a competition or run about, but just leisurely if you walk is a good idea. I'm not saying it just to save some money out of the buses, but it is just to make you feel more healthy. Just sitting all the time, one feels very funny. Sit there, go in a taxi, go in a bus, go in a lift. You just don't move your legs. There's no exercise also in Sahaja Yoga. Walking is the best exercise for all the Sahaja Yogis, as I told you. And that's why it is important that you all should try to walk a little bit, if possible. Of course, there are ladies who have children, this and that is all right, old ladies, old men. But even then, it's a good idea to walk half away and then you can go by buses. Something like that, try to adjust yourself for these 3-4 days, you'll feel much better. I promise you, you'll feel much better when you walk. Now. Another thing which one has to learn, apart from saburi, from the patience, one has to imbibe within oneself, is the sweetness. If you are sweet, you are filled with humor, you do not hurt others, you are not hurt either, you see everything so beautiful and nice. That's the quality of Sri Krishna, Madhurya. Anything can be done with sweetness. That's very important. Now some people might say, the mother, sometimes you have to get angry and all that. There's no need for you. I can do that dirty job. You don't have to. You don't have to get angry with anyone. You just show your patience, your love, your kindness, your sweetness. That is how the personality of Sahaja Yoga, which is a collective being, is to be built. By people who have patience, who are sweet, outwardly, inwardly. And the third one is the genuineness. Without genuineness, we cannot enter into ourselves. Because our inner being knows what we are. If there's hypocrisy
if there's just showing off, or if there's a kind of a reservation within us, we cannot enter inside. And also the people who come in contact with such people cannot progress. So one has to be very genuine about it. And this is an individual quality, is not a samuhi quality. It's not a collective quality. All of us have to be genuine within ourselves, because it is for our gain, for our hita. So we have to be collective because it is good for us. We have to be a patient because it is good for us. And we have to be genuine because it is good for us. It's all swartha. It is all the meaning of swa, swartha. Swa means ourselves, and artha means the meaning. And swartha also means selfishness, but actually it is self and self and self. Now you are changed people, your personality is different, it's shining through your spirit. In that spirit you have to see everything. All your conditionings will drop out as soon as you start identifying yourself fully, fully with the spirit. Fully, again I say, because we do not. We are still Christians, we are still Hindus, we are still Muslims, we are still Indians, English, this, that. We are still narrow-minded, small little poodles. We have to be the ocean. Once you are identified with the ocean, you have to throw away everything and become absolutely clean and detached, nisanga. So when we are singing all these songs, we are saying this. It should not be a lip service. It should be from our heart, we should feel. But I'm happy that your spirits are shining and the spirit is enjoying and that you are moving very smoothly upward. Little push will help you more and understanding about it. This time it has been a much better seminar as I've seen. We must have a proper seminar. Maybe tomorrow morning we might try to have a proper seminar of this brain trust or something. But most of the people who are coming will be really coming tomorrow. So I don't know, maybe tomorrow evening you can have a brain trust. They'll be coming tomorrow sometime. There's hardly any time for a seminar, which I would like you all to sit down and have a proper brain trust or something. Or you can have it tomorrow morning, and also you can have it day after tomorrow sometimes. So something can be arranged by the leaders, and all the leaders of the world should meet and should do it. As the program stands, it is so. But in Sahaja Yoga, programs are never just the same. Changing is the sign of life. As I've told you, a little root has got a very little small tiny cell at the end of it, which is very discreet. And it changes its course according to the way it can penetrate into the Mother Earth. If there is a big boulder, it goes round and round and round to create a bondage for it later on for the tree to stand up. Then it goes into all various areas in a proper manner, whichever way is the best and sahaj. In the same way, it's a living process, and whatever works out has to be worked out in that manner. Sometimes you might sleep at 10 o'clock, sometimes you may sleep at 1 o'clock, sometimes you may sleep at any time. It depends on whatever way the things are moving. We have to be prepared for everything in a very sweet manner, with an enjoyable manner. So once we start deciding that we are going to be great Sahaja Yogis, we are here to be the Nirmalites, to fight all that is wrong, to stand for right, and to emancipate the whole humanity, if you understand the tremendous work we have to do, then you will create your own personalities in such a way that you will be able to shoulder this great responsibility. So let us see, today is the beginning of this understanding between us, that we are not going to grow by demanding, by asking, by getting worried about ourselves. But just be in joy. Just be in joy. And this is what is lacking in some people, and that's why they cannot enjoy. They are all the time worried, how will they reach there, how will they come here, what is the arrangement, what is this, what is that.
Just take it easy and things will work out for you. That's how you are going to enjoy life. May God bless you. जय श्री माता जी, सभी का हार्दिक स्वागत है. वेलकम यू ऑल. टुडे वी हैव सो मेनी प्रोग्राम्स इन द फर्स्ट मॉर्निंग सेशन. ऑल्सो वी हैव पैनल डिस्कशंस अलोंग विथ डांस एंड सिंगिंग प्रोग्राम्स. सो विदाउट वेस्टिंग टाइम we are going to start from first performance. Yeah. Param Pujya Shri Mataji se permission lete hain aaj ke program ke liye. Shri Mataji, आज के सारे कार्यक्रम आपकी इच्छानुसार हमसे करवा लीजिए. जय श्री माता जी. सो द फर्स्ट परफॉर्मेंस इज मिस ईश्वरी गीते फ्रॉम संगमनेर महाराष्ट्र. शी इज गोइंग टू परफॉर्म भरतनाट्यम. हर Guru is Pranita Shinde from Pune. And she is going to dance a bhajan, Jai Jai Bolo Nirmal Ganesh Ki.
ईश्वरी का महाभारत के ऊपर अब अभिनय होगा. श्रीधर पई साहब को मैं आमंत्रित करता हूं ईश्वरी को फेलिसिटेट करने के लिए. The next performance is Janvi Patnaik from Roorkee, Uttarakhand. She is going to sing three bhajans: Jai Ganpati Vandana, Aaya Shubhadin Aaya, Parameshwari Bhagavati.
Jai Shri Mataji. Jai Shri Mataji. Jai Ganapati Vandana Gana Nayaka.
विलासजी कथे स्टेज पे आइए. तालियां. We have the next performance, Ankur from Palanpur, Gujarat. He is going to sing bhajan, जिसकी जुबा पे माँ निर्मल का नाम आ गया. वो खुद न कभी बिल पाए वो हर पल ही मुस्काए वो खुशी खुशी से जीने का इनाम आ गया जिसकी जुबां पे मां निर्मल का नाम आ गया उस प्राणी को जन्मों का नाम आ गया पत्थर तारे हैं डूबते पत्थर तारे जब जब डोले बबर में नैया नैनो दिए सहारे हैं नैनो दिए सहारे माँ सबकी है हितकारी माँ को पूजे दुनिया सारी माँ सबकी है हितकारी माँ को पूजे दुनिया सारी माँ के चरण वो खुशी खुशी से जीने का इनाम
जी के हो मेरी निर्मल माँ के हैं प्रीमा जी के इन अखियों में सारी सृष्टि समाई है सारी सृष्टि समाई देखकर प्यारे प्रीमा जी ने दुनिया नहीं बसाई है दुनिया नहीं बसाई दो अखिया मन में कर लो जिसकी जुबा पे माँ निर्मल का नाम आ गया उस प्राणी को जन्मों का आराम आ गया वो खुद न कभी भूल पाए वो हर पल ही मुस्काए वो खुद न कभी भूल पाए वो हर पल ही मुस्काए वो खुशी खुशी से जीने का इनाम आ गया जुबा पे माँ निर्मल का नाम आ गया उस प्राणी को जन्मों का आराम आ गया श्री माँ जी के हो मेरी निर्मल माँ के हैं श्री माँ जी के चरण कमल हैं सारे जग से न्यारे सारे जग से न्यारे जैसा भी कोई पापी हो माँ मान पल में तारे मान पल में तारे चाहे को तुम रुचि की नारी केवट की नाव बिचारी चाहे को तुम रुचि की नारी केवट की नाव बिचारी ओ तरा जगत में जीने माँ का प्यार पा गया जिसकी जुबा पे माँ निर्मल का नाम आ गया उस प्राणी को जन्मों का कभी मिल पाए वो हर पल ही मुस्काए वो खुद न कभी मिल पाए वो हर पल ही मुस्काए वो खुशी खुशी से जीने का इनाम आ गया जिसकी जुबा पे माँ निर्मल का नाम आ गया उस प्राणी को जन्मों का के शर्मा साहब को मैं आमंत्रित करना चाहता हूं अंकुर को फेलिसिटेट करने के लिए Now we welcome Yuva Shakti from Odisha.
Ananya Prushti. She is going to perform Odissi Mangalacharan dance. It is a classical dance form that originated from Odisha. The dance Mangalacharan marks the entrance of the dancer on the stage in the Odissi style. The dancer invokes the blessings of Lord Shri Mahaganesha for an auspicious beginning. Choreography Guru Kelucharan Mohapatra learned from Mrs. Annapurna Sial. And Ananya is learning Odissi dance since she was 6 years old.
तालियां कम बज रही है।
We have to encourage our artists, Sahajyogis. I request Amok Sase, please come on the stage to felicitate Ananya. The next very interesting program we are going to start. It's a panel discussion. We have three panelists, Sahajyogis. I request. तो हमारे पैनलिस्ट्स हैं मिस्टर प्रदीप जी चौहान, मैं उनको रिक्वेस्ट करता हूं कि अपना स्थान लीजिए. प्रदीप जी चौहान द लाइफ टैलेंट ट्रस्ट दिल्ली के ट्रस्टी है और सहजोगा सेंट्रल कमेटी ऑफ इंडिया के मेंबर है. उनका स्वागत करते हैं. श्री सुदर्शन जी शर्मा, द लाइफ टैलेंट ट्रस्ट मुंबई के ट्रस्टी हैं और कोऑर्डिनेटर ऑफ सीसी इंडिया. उनका भी हम स्वागत करते हैं. अमोक जी ससे, ही इज अ मेंबर ऑफ इंडियन सहज मैरिज कमिटी. हम उनका स्वागत करते हैं. हेलो चिक, चिक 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 चिक
Jai Shri Mataji. Shri Mataji ki permission se aur aap panelists ki permission se hum ye panel discussion shuru karte hain. We have 5-6 different topics. One of the important topic we have is maryadas. In Sahaj Yoga, Shri Mataji always emphasized about maryadas, the limitations we should observe in our daily life. So the first topic is maryadas to be followed by yuvas. See, yuvas are our future of Sahaja Yoga. So this is the important topic we are going to start. So Amok ji sase main unko puchna chahunga ki युवास के मर्यादास के बारे में आप क्या कहेंगे? जय श्री माता जी. आपके सवाल में दो चीज़ें, एक तो है युवा और दूसरा है मर्यादास. तो थोड़ा उस पर हम गौर करेंगे कि युवा शक्ति, जैसे आपने बोला, ये दिस इज द फ्यूचर, दे आर द फ्यूचर ऑफ सहज योगा. तो मैं हमेशा इसे एग्जाम्पल से चलता हूँ, दे आर द अपडेटेड वर्जन्स ऑफ सहज योगीज. जैसे सुदर्शन भैया समझो टेलीफोन है, मैं चाहे पुराना नोकिया 1100 हूँ, तो जो युवा शक्ति है वो आईफोन है. दे आर वेरी एडवांस वर्जन्स ऑफ सहज योगीज. पर अगर हम में से कोई भी कनेक्टेड नहीं हो नेटवर्क को, तो कोई काम का नहीं. तो ये बहुत ज़रूरी है कि ये समझे कि युवा शक्ति, इनमें बहुत पोटेंशियल है, इनमें बहुत एनर्जी है, और इनमें इनका जो युवा, हम समझते कि इनमें अनुभव कम है, पर इन्हें सीखना बहुत कुछ है, इन्हें बहुत कुछ अनुभव करना है. और वो अपने लाइफ के ऐसे स्टेज पे है जहाँ पे वो बहुत ही ज़रूरी डिसीजंस बनाएंगे जो उनके लाइफ में चलेंगे, काम में आएंगे. तो ये बहुत ज़रूरी है कि उनको सही संस्कृति मिले, जो सही वैल्यूज़ जो हमें सहयोग में श्री माता जी के द्वारा मिले हैं, और वही हमारे लिए मर्यादा है हर चीज़ की. जैसे श्री माता जी ने, जैसे दूसरी चीज़ है मर्यादा, तो मर्यादा हर चीज़ की होती है. समुंदर की एक मर्यादा होती है, स्टेज की एक मर्यादा है, वैसे हम एक सहयोगी, हमारी भी एक मर्यादा है. और युवाओं के लिए या हम सभी सहयोगी के लिए ये समझना बहुत ज़रूरी कि हम आम आदमी से अलग हैं, हम एक सहयोगी है. ये अपने आप में एक वरदान है और एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, क्योंकि आज पूरी दुनिया हमें देख रही है कि हम किन मर्यादाओं को, किन जिस सहयोग के जो वैल्यूज़ है उसको हम कैसे उसकी नींव बना रहे हैं, उसका फाउंडेशन बना रहे हैं, ताकि लोग, पूरी दुनिया इसको फॉलो करें. क्योंकि जो आज दुनिया में चल रहा है, सब जगह पे कन्फ्यूजन है, सब जगह पे केओस है. तो श्री माता जी ने सहयोग की जो स्थापना की है, वो मर्यादा, उनमें बहुत ही सारे स्पीच में हमें समझ में आती है कि वो क्या मर्यादा है. अब अगर ये बोलने जाए कि हर चीज़ में मर्यादा कौन सी पालनी चाहिए, खास करके युवाओं के लिए, तो युवाओं के लिए जैसे वो एक विद्यार्थी है तो उसका एक धर्म है, उसकी एक मर्यादा है. वो एक किसी के बेटे हैं, बेटी है, भाई है, बहन है, दोस्त है, कहीं काम कर रहे हैं, हर चीज़ का एक धर्म होता है, एक लिमिटेशंस, एक बाउंड्री होती है. वो हमें समझना बहुत ज़रूरी है. पर ये कहीं हम लिस्ट लेकर एक बड़ी किताब नहीं लिख सकते, क्योंकि जैसे श्री माता जी ने एक स्पीच में बताया है, जो है श्री गणेश पूजा कीप योर मर्यादास 1984 मुंबई में, कि दीज आर इनेट मर्यादास दैट हैज़ बीन ब्लेस्ड बाय श्री गणेशा, दैट हैज़ बीन क्रिएटेड बाय श्री गणेशा. और अगर हमें कोई बड़ी बुक ना पढ़नी हो और ये तय करना हो कि हमें मर्यादा में कैसे रहना है, तो हमें अपने श्री गणेश तत्व को जागरूक करना और जागरूक रखना बड़ा बहुत ही ज़रूरी है. तो ध्यान अगर हम नहीं करेंगे तो हमें कन्फ्यूजन होगा, और वो कन्फ्यूजन में हो सकता है कि हमसे मर्यादा का उल्लंघन हो या वो छूट जाए. तो इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि अगर हमें मर्यादा में रहना है और उसको बहुत ही आसानी से सीखना है, तो आप रोज़ ध्यान करें, श्री माता जी की स्पीचेस सुने, जिसमें कि हर टॉपिक पे श्री माता जी हमें बहुत कुछ बताया है, बहुत सारा मार्गदर्शन दिया है, और वो हमारी ज़िंदगी काफ़ी आसान कर देती हैं.
हमें हमेशा ये सोचना है कि हम एक संत है, एक रियलाइज सोल है, एक सहज योगी है और हम परमेश्वरी साम्राज्य में हैं और उस साम्राज्य में रहने का अपना एक कायदा है, एक डिवाइन लॉ है, एक डिवाइन मर्यादा है, उसे हमें पाले, उसका पालन हमें करना है ताकि हम इस दुनिया को और बेहतर बना सके। एक जो श्री माता जी का जो विजन है सहज योग को पूरे धरती पर लाना और एक सुंदर सा एक सृष्टि का निर्माण करना, नव निर्माण करना, वो हम हमारे सहयोग के द्वारा हो सके, हमारे युवा शक्ति के द्वारा हो सके। तो बस यही चीज़ें हैं। मर्यादा हमें श्री गणेश जी से मिलती है और उसे अगर आपको, आप अपने मर्यादा पे आपको खड़ा रहना है तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम नियमित रूप पे ध्यान, नियमित रूप से ध्यान करें और अपने गणेश तत्व को जागृत रखें। श्री माता जी के एक स्पीच में है कि जब तक आप मर्यादा में रहते हो तब तक आप प्रोटेक्टेड हो। एज लॉन्ग एज यू आर इन मर्यादाज यू आर प्रोटेक्टेड। तो ये मर्यादाज बहुत सारी है जो श्री माता जी के स्पीचेस में ही है और युवाज अगर इंट्रोस्पेक्ट करें तो उनको पता चल जाएगा वेयर दे आर गोइंग रॉन्ग इफ देर इज समथिंग रॉन्ग हैपनिंग। एंड एज लॉन्ग एज यू आर इन मर्यादाज यू आर प्रोटेक्टेड। आपका संरक्षण है गणों से, श्री माता जी से, जब तक आप मर्यादाज में हैं। मर्यादाज के बाहर जाते ही सारी प्रॉब्लम स्टार्ट होती है। प्रदीप जी कुछ कहेंगे इसके बारे में? बस एक चीज मैं ऐड करना चाहूँगा कि बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है मर्यादा में रहना की है कि हमारा जीवन ही है देवी को प्रसन्न करना। तो जो कुछ आप कर रहे हैं अगर आप अपने आपसे सवाल करेंगे कि इससे श्री माता जी खुश हो रहे हैं क्या, तो अगर हैं हो रहे हैं तो मतलब आप मर्यादाओं में हैं। जय श्री माता जी। जय श्री माता जी। आज हम सब लोग यहाँ पे बैठे हैं इसका मतलब ये नहीं हम टीचर हैं और आप स्टूडेंट हैं। हम एक फैमिली के हिसाब से बैठे हैं, हम फैमिली हैं और हमारी जो समस्याएं हैं उस पर डिस्कशन के लिए हम लोग बैठे हैं। हर सहजू के कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है जीवन में, कुछ भ्रांतियाँ हैं। तो एक तो आप बहुत मस्ती के साथ बैठिए क्योंकि सीरियस होने की ज़रूरत नहीं है, बहुत सारा कार्य ऐसे हो जाएगा। जैसे मर्यादा है, मर्यादा एक सही बात है कि ध्यान से डेवलप होगा। ये हम कितनी भी आपको स्टोरी सुनाएं, कुछ भी कहानियाँ सुनाएं, उससे कुछ होगा तो नहीं। मर्यादा जो डेवलप होगी वो मेडिटेशन से, ध्यान से ही आएगी। लेकिन इतना ध्यान की स्थिति हमारी नहीं बनती तो उन मर्यादों का हम अपने दिमाग के तौर पर थोड़ा ख्याल रखें। ये हमारी बहन है, ये हमारी माँ है। जब हम बच्चे होते हैं तो हमें शुरू से हमारे परिवार में बताया जाता है हमारी बहन है या हमारी माँ है। बहन के साथ हमारी क्या मर्यादा है, माँ के साथ क्या मर्यादा है। बहुत सारे लोग अभी भी मर्यादा के नाम पर कहते हैं कि हमने वाइब्रेशन चेक कर लिए। हमें बचपन से सिखाया जाता है कि ये हमारी बहन है, मतलब बहन भाई की एक पवित्रता की मर्यादा है। कुछ लोग अब इन्होंने जो है ना एक एग्जांपल, चूँकि इन चीज़ों में हम नाम नहीं लेंगे लेकिन हर किसी की समझ में चीज़ें आ जाएगी। हर किसी के शहर में ये सब फेस करते हो आप दिन रात। लोग कहेंगे हमने इनसे शादी फिक्स कर ली चूँकि हमें वाइब्रेशन आ रहे थे। एक बहन के साथ भाई की शादी नहीं हो सकती, इसके वाइब्रेशन में क्या चेक करने हैं आपने? इसके लिए वाइब्रेशन थोड़े ना चेक करने होते। तो मर्यादा सबको पता है, सही बात है। हम बैठे हैं आपको याद दिलाने के लिए मर्यादा, लेकिन अपनी अपनी मर्यादा का पता हर किसी को है। अपने फायदे के लिए, अपने लालच के लिए उन मर्यादाओं को हम लांघते हैं जानबूझकर। क्योंकि आप में से, हम में से कोई इतना बेवकूफ नहीं है कि हमें मर्यादाओं का नहीं पता हो। हम सबको पता है लेकिन हम अपने लालच में, भ्रांति में वो मर्यादाएं भंग करते हैं, बार बार भंग करते हैं। लेकिन हमें ध्यान रखना, हम सहयोगी हैं, हम आदि शक्ति के बच्चे हैं। श्री माता ने कहा ना कि गण भी तुम्हारे कहे अनुसार चलते हैं। तो जब इतना बड़ा पद हमारे पास है तो उस पद की मर्यादा भी होनी चाहिए। जैसे एक क्लर्क है उसकी अपनी मर्यादा है, एक डीएम है उसकी अपनी मर्यादा है, एक सीएम है उसकी अपनी मर्यादा है, एक पीएम है उसकी अपनी मर्यादा है, एक राष्ट्रपति है उसकी अपनी एक मर्यादा है।
हम इन सब से कहीं ऊपर है तो हमारी कितनी बड़ी मर्यादा है हमें यह ध्यान रखना है क्योंकि हम साक्षात परमात्मा के साम्राज्य के अधिकारी है हम किसी सरकार के अंडर में नहीं है परमात्मा के अंडर में है तो हमारे अंदर कितनी मर्यादा होनी चाहिए आप सब लोग खुद सोच सकते हो सब समझदार हो जय श्री माता जी यानी कि एक बात समझनी है हमें कि हम सारे सहयोगी हैं और एक ध्यान की गहनता पाकर अगर हम अच्छे सहयोगी बने तो हमारे जो मर्यादाएं जो श्री माता जी ने कही है वो अपने आप अंदर में घटित हो जाएगी ये यही निष्कर्ष निकलता है सबके डिस्कशन से सो थोड़ा सा दूसरा क्वेश्चन पूछते हैं शादियों के बारे में सहज मैरिजेस कुछ कुछ इंसिडेंट्स ऐसे आए हैं कि आते हैं कभी कभी कि एक सर्टन कलेक्टिविटी में या सर्टन सेंटर्स पर सेल्फ सर्चिंग मैचेस होते हैं मैरिज के लिए तो मैं अमोघ जी से पूछना चाहूँगा वो मैरिज कमिटी के मेंबर भी है तो मैं उनसे पूछना चाहूँगा कि इसके बारे में आप क्या कहना चाहोगे जय श्री माता जी एक्चुअली टॉपिक में कोई ज़्यादा डिस्कशन है नहीं और प्रदीप जी ने ऑलरेडी उस पर थोड़ा सा बताया है हमें तो सेल्फ सर्च मैचेस के लिए श्री माता जी ने बहुत ही साफ कह दिया कि ये एंटी गॉड एक्टिविटी है ये बिल्कुल भी अलाउड नहीं है सहयोग में क्योंकि जैसे जैसे भैया ने बताया कि भाई बहन के रिश्ते में आप मतलब अगर मैरिज मैच करना है तो ये उसमें कोई वाइब्रेशन चेक करने वाली भी बात नहीं होती है तो बहुत ही गलत बात हो गई श्रीमा जी ने कई स्पीच में कहा है जैसे एक रक्षाबंधन के जो स्पीच में है इंग्लैंड में 1984 में बताया है कि यू आर नॉट अलाउड टू डू दिस नॉट टू स्पॉइल योर आश्रम सेंटर्स यूजिंग देम फॉर मैरिज सर्चिंग सोसाइटी श्री माता जी ने सहज योग की स्थापना या उसकी लक्ष्य हमारा आध्यात्मिक उत्थान है ये सेल्फ मैचेस ये जो मैरिजेस भी है वो एक आपके लिए एक श्री माता जी का आशीर्वाद है जो आपके आध्यात्मिक उत्थान में मदद करेगा पर ये उसका लक्ष्य नहीं है सहयोग का लक्ष्य सहज मैरिजेस नहीं है सहयोग का लक्ष्य है आध्यात्मिक उत्थान तो इसीलिए बहुत ही साफ तौर से श्री माता जी ने कहा है कि ये बिल्कुल भी एक ये गलती नहीं है ये चूक नहीं है पाप है एंड इट इज़ एंटी गॉड एक्टिविटी और ये हमारे सहजों का नाम बहुत बुरी तरह से ख़राब कर देगा दूसरी ये बात है कि जैसे श्रीमान ने बताया कि सच इम्प्योर रिलेशनशिप्स बिटवीन ब्रदर्स एंड सिस्टर्स विल कॉज द फैमिली टू सफर फ्रॉम टेरिबल डिजीजेस फॉर द नेक्स्ट 7 जनरेशन्स सात पुष्टों तक को इसका जो बुरा परिणाम सहन करना पड़ेगा आप इस तरह की चूक इस तरह की बड़ी भूल इस तरह का बड़ा पाप कर रहे हो अगर आप सेल्फ मैचेस का कि किसी भी चीज़ में इन्वॉल्व हो और मैं ये सिर्फ उनके लिए नहीं कहूँगा जो सेल्फ मैचेस कर रहे हैं जो दो फैमिलीज़ है पर जो कलेक्टिविटी है जो इस चीज़ को सपोर्ट कर रही हैं वो भी एक तरह से माँ के जो बताए हुए चीज़ का उल्लंघन कर रहे हैं तो वो उनका भी दायित्व बनता है कि हम वो कुछ भी होने नहीं देंगे जो हमें माँ ने करने से मना किया है जय श्री माता जी पिछले कुछ सालों में हमारे मुंबई में और आसपास में कुछ ऐसे इंसिडेंट्स आए थे जिनमें भाई बहन कहने वाले मेल लिखने वाले उस तरह से बात करने वाले लोगों ने अपने आप मैचिंग करी है और पेरेंट्स ने उनका एक्टिव सपोर्ट किया है तो हम लोगों ने उनको सहज से बाहर रहने के लिए कहा है इंस्ट्रक्शन दिए हैं तो इस बारे में हमारी ट्रस्ट की सेंट्रल कमेटी ऑफ इंडिया की एकदम ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी है अगर कोई अपने आप मैच करता है तो हम उनको सहज के बाहर निकालने के लिए इंस्ट्रक्शन देंगे और बहुत जल्दी ही सेंट्रल कमेटी ऑफ इंडिया की तरफ से एक कम्युनिकेशन भी आने वाला है ये सेल्फ सर्चिंग फॉर मैरिजेस एंड लाइफ फॉर देयर लाइफ पार्टनर्स इस पे एक आने वाला है आई विल बी शॉर्टली इश्यूइंग वन कम्युनिकेशन फ्रॉम सेंट्रल कमेटी ऑफ इंडिया रिगार्डिंग सेल्फ सर्चिंग फॉर सहज मैरिजेस एंड वी हैव टेकन आउट few people out of Sahaja Yoga because they indulged in this unholy practice.
which is not as per explicit instructions of Sri Mataji. Thank you, Bhaiya. Jai Sri Mataji. मेरी भाषा थोड़ी खड़ी है, हो सके आप लोगों को कहीं बुरा भी लग जाए, क्योंकि मैं थोड़ा घुमा घुमा के बात करने की मेरी आदत नहीं है. सही माने में अगर ये शादियाँ गलत हो रही है ना, तो जो कर रहे हैं उनसे ज़्यादा दोषी आप लोग हो. क्योंकि किसी भी समाज की जो है ना ताकत, उसके मर्यादा उसका समाज होता है. अब हो क्या रहा, दो बच्चे शादियाँ करते हैं गलत तरीके से, उनके सपोर्टर, उनके रिश्तेदार कुछ है जो कि उनके सेंटर के कुछ या उनके रिलेशन में कुछ है, उनसे अच्छी दोस्ती है, वो उनके सपोर्ट में खड़े हो जाते हैं. आप विश्वास कीजिए, अगर आप ईमानदार हैं ना हर सहयोगी, तो कोई भी हिम्मत नहीं करेगा शादी करने की. ऐसे शादियाँ इसीलिए कर पा रहे हो चूँकि उनका भी एक समाज बन गया हमारे समाज के अंदर. मैं आप लोगों से शेयर करना चाहूँगा, पिछले कुछ समय से जैसे दिल्ली में कुछ ऐसी शादियाँ हुई है और हम लोगों ने उनको शहर से बाहर किया, तो उन लोगों ने हमसे व्यक्तिगत दुश्मनी कर ली और हमें धमकी दी कि हम कोर्ट जाएंगे, यहाँ पे जाएंगे, वहाँ पे जाएंगे. दूसरे उनके साथ और दूसरे सहयोगी कुछ सपोर्ट में आ गए. आप समझिए, अगर मर्यादा नहीं रहेगी हमारे समाज में तो हम सबका कितना बड़ा नुकसान होगा. उनका नुकसान नहीं है, वो तो ख़त्म हो ही गई उस गलती को करके, वो तो समाप्त है, लेकिन हम सबका नुकसान होगा. आप लोग ताकत अगर बढ़ेंगे, गलत चीज़ के विरोध में आप लोग आएंगे, आप विश्वास करें ये हिम्मत कोई भी सहयोगी नहीं करेगा. ये कहीं ना कहीं हम सब की ड्यूटी है कि हम गलत चीज़ का विरोध करें. दोस्ती कुछ नहीं है. जहाँ सहज की बात आई, तो हमारी केवल दोस्ती तब तक है जब तक वो सहज की मर्यादा में है. सहज की मर्यादा अगर उसने छोड़ दी तो हमारा उससे रिलेशन क्या है. आज आपके सामने यहाँ बैठे हैं हम, किस लिए बैठे हैं, चूँकि हम सहयोग करें. अगर सहयोग नहीं करते तो आप हमारी चेहरा देखते क्या, या हम आप लोगों से मिलते क्या. हमारा एक ही रिश्ता है, केवल सहयोग के कारण, श्रीमाते के कारण. तो आप लोग अगर स्ट्रोंग होंगे, गलत चीज़ का विरोध करने की आप लोगों को हिम्मत होगी, तो ये गलतियाँ नहीं होगी. इन सब के हम सब दोषी है, कहीं ना कहीं हमारे व्यक्तिगत स्वार्थ इसमें आ रहे हैं. जय श्री माता जी. एक और चीज़ ये कहनी है कि अगर आप लोगों को लगे कि ये मैरिज प्रॉपर नहीं तरीके से हो रही है और एक ही सेंटर में या योगी योगिनी खुद मैच करके कर रहे हैं, तो आप सभी सहयोगियों का दायित्व होता है कि आप उसको जाके आप उनकी मैरिजेस अटेंड ना करें. यू शुड नॉट सैंक्टिफाई दिस काइंड ऑफ मैरिजेस इफ़ दे आर मैच्ड बाई देमसेल्स. मैं आपको इसके बारे में एक और शेयर करूँगा घटना. अभी होता क्या है, हमारे आप देख रहे होंगे ट्रस्ट है, जैसे बॉम्बे ट्रस्ट हो गया, दिल्ली ट्रस्ट हो गया और नेहना ट्रस्ट हो गया. तो जैसे दिल्ली बॉम्बे ट्रस्ट मिलकर कार्य करते हैं, नेहना ट्रस्ट थोड़ा अलग हो गया. तो पिछले कुछ टाइम से क्या हो रहा कि बॉम्बे ट्रस्ट ने किसी सहजीव को निकाल लिया सहज से, तो उसको आश्रय दे दिया नेहना ट्रस्ट ने. भैया तो यही दरा आ जाए, यहाँ सेंटर अटेंड कर, उनको उनको अपनी संख्या बढ़ानी है. अगर नेहला ट्रस्ट ने किसी को सहज से बाहर निकाल दिया तो उसको आश्रय दे दिया बॉम्बे ट्रस्ट ने या दिल्ली ट्रस्ट ने. ये चीज़ें गलत है. अगर किसी भी ट्रस्ट ने किसी को सहज से निकाला है तो हम सब की ड्यूटी बनती है, बेशक वो अलग ट्रस्ट है लेकिन है तो सहयोगी ना. हमने सहयोग करना है, हमारा एक परिवार है, हमारे व्यक्तिगत मतभेद हो सकते हैं, लेकिन जहाँ तक सहज की बात आती है तो हमें कोई भी समझौता नहीं करना. अभी रिसेंट में घटना हमारे यहाँ पे हुई पास में ही, उन्होंने अपनी मर्जी से शादी कर ली, दोनों सहज फैमिली थी. हमने शादी से पहले रिक्वेस्ट करी आप ऐसा नहीं करो, हमारी रिक्वेस्ट है आपसे ऐसा नहीं करो आप. वो नहीं माने और उन्होंने वो शादी कर ली. जैसे ही हमने उन पर अपनी सहमत को कहा भाई इनसे दूर रहो आप, इनको अलग कर दो, तो नेहला ट्रस्ट ने वो उनके एक परिवार फैमिली के मेंबर को अपने डिस्ट्रिक्ट का कोऑर्डिनेटर बना दिया, मतलब कोऑर्डिनेटर ही बना दिया सीधा. तो ये चीज़ें जो है ना कहीं सहजों को तो खराब करेगी. आप विश्वास करें, अगर आप लोगों में दम है,
अगर मुझे किसी ने कोऑर्डिनेटर बना दिया और हमारे वहाँ की सामुखता मुझे नहीं मानती कोऑर्डिनेटर, मैं किस बात का कोऑर्डिनेटर हूँ? गलत चीज़ का विरोध इतना आप लोग नहीं करेंगे, ये चीज़ हर दिन होगी। हम कितने लेक्चर दे लें यहाँ बैठ कर, वो नहीं रुकेगी। गलत कार्य को रोकने के लिए आप लोगों ने ही उसको बायकॉट करना पड़ेगा समाज से। जैसे ही आपके कोऑर्डिनेटर ने, आपके ट्रस्ट ने उसको अनाउंस किया, सहयोग में आज से 10 साल पहले क्या होता था, लगता था सहयोग यही चला रहा है, श्री माता जी के बाद में यही सब कुछ है। यहाँ स्टेज पर अनाउंस किया कि इसको सहज से बाहर कर दिया, अगले 10 मिनट बाद उससे कोई जय श्री माता जी नहीं करता था, जिसको लगता था यही सर्वे सर्वा है। जैसे दूध में से मक्खी निकाल कर डाल देते, वो हाल होता था। वही हाल तब होगा तो चीज़ें ठीक होगी। और ये हम सब के ऊपर निर्भर करता है कि हमारी ड्यूटी है, जिसको ट्रस्ट ने बायकॉट कर दिया, आप पूरा समाज, हमारा सहयोग का समाज, चाहे किसी भी ट्रस्ट को फॉलो करते हो, उसका बायकॉट कीजिए। जय श्री माता जी। और एक विषय है जो कि हम सो कॉल्ड मॉडर्न युग में रहते हैं, टेक्नोलॉजीज बहुत डेवलप हो चुकी है, तो सोशल मीडिया बहुत जोर शोर से है। हम सब बच्चे, युवा, बूढ़ों तक, सब लोग सोशल मीडिया में इतने इन्वॉल्व है कि कहीं ना कहीं उसका असर जो है वो हमारा सहयोग पे या हमारे सहयोग आचरण में कहीं ना कहीं उसका असर आ रहा है। तो मैं सुदर्शन जी से पूछना चाहूँगा कि सोशल मीडिया के इल इफ़ेक्ट्स हम सभी को बताएं। देखिए, सोशल मीडिया आज के लिए एक तरीके से अनिवार्य हो गया है। आपको बिजनेस के लिए भी चाहिए, आपको कार्य के लिए भी चाहिए। और सहजोगा के पर्सपेक्टिव में अगर देखते हैं तो हमारे प्रचार प्रसार के लिए सोशल मीडिया यूज़ होता है, बहुत अच्छी बात है। हमारे इवेंट्स के कम्युनिकेशन के बारे में होता है, वो बहुत अच्छी बात है। और कोई भी तरह का सहज प्रचार प्रसार कम्युनिकेशन के लिए अच्छा है। बट जब वो ईगो नीड्स पे बात आ जाती है तो वहाँ से सारे प्रॉब्लम शुरू होते हैं। अब सोशल मीडिया जो है वो सबसे, उसका सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है वो ये है कि वो आपका चित्त जो है वो आपका चित्त को ख़राब करता है एक तरीके से। अब आप क्या चीज़ के लिए सोशल मीडिया को यूज़ करते हो? क्या आप अपनी फ़ोटोग्राफ्स डाल रहे हो और उसमें आपको लाइक्स चाहिए, आपको फॉलोअर्स चाहिए? अगर इस तरह का अगर हमारी इच्छा है तो आई थिंक हम गलत तरीके से जा रहे हैं। कई लोग फोटोज़ डालते हैं और कई बार तो हमने युवाओं को देखा, योगी योगिनी जिस तरह की फ़ोटो सोशल मीडिया पे डालते हैं वो बहुत ही गलत है, वो मर्यादा के एकदम विरुद्ध है। गले में एक दूसरे के हाथ डाल के फ़ोटो खिंचा रहे हैं और सोशल मीडिया पे डाल रहे हैं। तो आप किस पर्पज़ के लिए सोशल मीडिया को यूज़ करते हो एज ए सहयोगी, और आप कितना समय उसके ऊपर बिताते हो? श्री माता जी ने कहा है, द ओनली थिंग टू बी सेव्ड इन सहयोगा इज योर अटेंशन। सहयोग में सेव करने के लिए और बचाने के लिए, कंजर्व करने के लिए सिर्फ अटेंशन ही है, बाकी हमें कोई चीज़ सेव करने की ज़रूरत नहीं है। तो सोशल मीडिया अगर आपका बहुत ज़्यादा अटेंशन ले रहा है और बहुत समय उसमें जा रहा है, और ये एक तरीके की होड़ है कि मैंने पोस्ट किया तो कितने मुझे लाइक्स मिले, मेरे फॉलोअर्स कितने हो गए, तो इस कॉम्पिटिशन में, और जब लाइक्स नहीं मिलते, फॉलोअर्स नहीं होती है, तो एक साइकोलॉजिकल इफ़ेक्ट भी होता है। तो हम लोगों के लिए एज ए सहयोगी सोशल मीडिया को सहज में जहाँ भला हो सके वहाँ यूज़ करना चाहिए, और हमारी जो ईगो नीड्स है उसको साइड में रखना चाहिए, तभी सोशल मीडिया के फ़ायदे हैं। और आजकल टेक्नोलॉजी ऐसी आ रही है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वगैरह, हम लोग बहुत सारी फ़ोटोज़ पोस्ट करते हैं, दे कैन बी मैन्युपुलेटेड, उनका मैन्युपुलेशन हो के मिसयूज़ भी हो सकता है। तो थोड़ा केयरफुल रहने की भी ज़रूरत है, और सोशल मीडिया हमारे ऊपर हावी ना हो, पर हम उसको
एक टूल एक माध्यम सहज के प्रचार प्रसार के लिए यूज करें वहां तक ठीक है। अमोक भैया कुछ बोलना चाहेंगे इसके बारे में? एक रिक्वेस्ट है पैनलिस्ट से, थोड़ा सा फॉरेनर्स के लिए थोड़ा इंग्लिश इंक्लूड करें तो बेटर रहेगा। सो आई वाज जस्ट सेइंग दैट इफ यू आर यूजिंग सोशल मीडिया फॉर आवर कम्युनिकेशंस प्रचार प्रसार फॉर प्रोपोगेशन ऑफ सहज योगा दैट इज गुड, वी कैन यूज दिस फॉर आवर बिजनेस एटसेट्रा ऑल्सो, बट इफ इट इज बिकमिंग योर ईगो नीड्स वेयर वी आर पोस्टिंग आवर फोटोग्राफ्स, we want likes, we want followers, and if lot of attention is being dragged into this, then I think as a sage yogi we are not doing justice to ourselves as far as social media is concerned, and we have to be little careful with posting our photographs etc on social media, because with the advent of AI a lot of things can be manipulated. We are clearly not sure what kind of impact it will have in future, but we should be aware of all these things. So totally agree with Sudarshan bhaiya. Just want to add to that is Sahaja Yoga is traditional, but it is not orthodox. Okay, the difference is we are not saying that we should not stay away from social media, because everything has its benefits and it can be a curse. But we have, as Yuva Shaktis, I think, and for everyone, we have to be in discipline and use our discretion. That is the most important thing, because it's a known marketing secret that, jaise bhaiya ne bataya, the most priceless treasure that we all have is our attention. And everyone is attacking your attention so that they can sell something to you. This is a known fact for film industry or fashion industry or whatever products that people want to sell using us as consumers. So and they do it very very cunningly by pampering our ego, you know, and creating some false competition or some illusions. And that's why it's very important that for of all these benefits of modern age that we have today, it is all for us to use it to spread Sahaj Yoga. Srimati bola television ka avishkar, phone ka avishkar, ye sab kyu hua hai, is era mein kyu hua hai? So that we can use it for spreading Sahaj Yoga, to talk about Srimata ji's advent and to talk about Sahaj Yoga and giving them self-realization. So the basic, I think, crux is you be a little more disciplined in terms of how much time that you spend, and use your discretion. What kind of content are you consuming? Jaise hum khane mein discretion karte hain, bahar ka khana nahi khana hai, tel wala nahi khana hai, ganda khana nahi khana hai, basi nahi khana hai. To waise jo aap apne aankhon se, what are you consuming from your eyes and your mind and your ears, that is also has to be pure. It should not, or else we will have, you know, you will suffer with bad health, mentally, emotionally and physically. Thank you. Jai Shri Mataji. सोशल मीडिया दरअसल हम तो कम यूज करते हैं, सुदर्शन जी बहुत यूज करते हैं इसको, लेकिन हम व्हाट्सएप यूज करते हैं। व्हाट्सएप का आज के दौर में क्या कार्य हो गया, सबको तो गुरु बना दिया, सब ज्ञानी हो गए और पूरा दिन ज्ञान बांटते रहते हैं। अच्छा मैं आपसे पूछता हूँ ईमानदारी से, अगर आप निर्विचार है तो आपका मन करेगा कुछ व्हाट्सएप भेजने के लिए, ज्ञान भेजने के लिए, कुछ करने के लिए? और लोग इसलिए भेजते हैं व्हाट्सएप पे ज्ञान ताकि सामने वाला समझे कितना गुणी आदमी है। केवल अपने ईगो को जो है ना संतुष्ट कर रहे हैं हम। जो ज्ञान सीमाता दे रखा कैसेट में सबके पास है, आपको भेजने की क्या जरूरत है? आप सुबह मोबाइल उठाएंगे तो आपको 200 जय सीमाता जी मिलेगी। अब काम करें उनके जय सीमाता जी ले। तो कायदे में व्हाट्सएप का काम होना चाहिए कि ट्रस्ट की तरफ से, कोऑर्डिनेटर की तरफ से कोई मैसेज आया वो फॉरवर्ड हो जाए उनकी तरफ से। अब क्या हो रहा, अगर मेरे से कोई नाराज़ है, उसने मेरे खिलाफ़ कोई व्हाट्सएप डाल दिया, जहाँ जहाँ मेरे खिलाफ है वो ऐसे उसको जो है ना दौड़ाएंगे, पूरी दुनिया में वो चला जाएगा। अगर आप काम की चीज़ डाल दो कोई नहीं भेजेगा। हमारे मतलब पहले गाँव में कहावत थी, कुछ लोग ऐसे होते थे घरों में कि उसको अगर कोई बात पूरी दुनिया में फैलानी तो उसके कान में बोल के कहते थे इसके किसी के सामने चर्चा मत करना।
तो दो घंटे बाद में पूरी दुनिया में चर्चा होती थी उसकी. अगर उसको ये कह दिया ये जरूरी काम है, इसको भूलना नहीं, इसको बता देना, शाम को पूछो बोले यार वो याद ही नहीं रहा मेरे, भूल गया मत उसको. तो ये सहयोग में अभी यही हो रहा. आप पब्लिक प्रोग्राम के लिए, पूजा के लिए कुछ भी अच्छी चीज डालिए, किसी को टाइम नहीं उसे फॉरवर्ड करने के लिए. आप वायात के कुछ भी डालिए, सब पूरी दुनिया में आपको मिलेगा. और श्रीमाता जी का वीडियो जो है ना, या उनके प्रवचन अगर हम कट करके डालते हैं, ये अधर्म है, पाप है. अब मैं आपको बताता हूँ, श्रीमाता जी एक लेक्चर में बोलते हैं कि ये जो गुरु घंटाल है, ये क्या कहते हैं कि तुम अपनी पत्नी को मुझे सौंप दो, अपना बटुआ मुझे सौंप दो, ठीक है. लेकिन अगर उसमें आप कट कर दो तो श्रीमाता जी कहते हैं आप अपना बटुआ मुझे सौंप दो, और उसको पूरी दुनिया में चला देते हैं ये जो नॉन सहजोग लोग हैं उसको, मतलब. तो मैसेज क्या होगा, श्रीमाता जी हमसे कह रहे हैं अपना बटुआ मुझे सौंप दो, जबकि पूरे लेक्चर में उन्होंने क्या कहा कि ये कुगुरु इस काम को करते हैं. मतलब मीनिंग चेंज हो गया बिल्कुल. तो आज यही हो रहा, आप लोग अगर सचमुच में ध्यान कर रहे हैं तो किसको टाइम है व्हाट्सएप भेजने के लिए. अगर ट्रस्ट की तरफ से, कोऑर्डिनेटर की तरफ से कोई मैसेज आया, काम का मैसेज है, ठीक है, आप किसी दूसरे ग्रुप में आप उसको भेज दीजिए. इसके अलावा जय श्री माता जी या कोट भेज दिए, माँ की फोटो भेज दी, ये भेज दिया, वो भेज दिया, इससे क्या सिद्ध हो रहा. ईमानदारी से ये है कि आप लोग निर्विचारता में नहीं हैं, उसके आसपास भी नहीं है. बेशक आप ये कोशिश कर रहे हैं समझाने की सामने वालों को, हम बहुत ज्ञानी है, गुणी है, लेकिन हकीकत यह है कि आप सहयोग से बहुत दूर हैं. माना कहा ना, जब मस्त हुए तो फिर क्या बोले. अगर आप अपनी मस्ती में हो, आग लगे ना मस्ती में, आप अपनी मस्ती में हो. हम सहयोग दूसरे ट्रैक पर जा रहे हैं, और हो क्या रहा, हर सहयोग बीमार है, सारे बीमारी की दवाई खा रहे. जबकि सहयोग में माना बता, अगर तुम सहयोग प्रॉपर करोगे बीमारियां तुम्हें छोड़कर चली जाएगी, वो बाई प्रोडक्ट है. लेकिन सारे ही दवाइयां खा रहे, तो इसका मतलब सहयोग तो नहीं हो रहा. इसी टॉपिक के ऊपर एक टॉपिक आएगा, मैं उसको जोड़कर अभी आपसे बात कर लेता हूँ. सहयोग नहीं होने के कारण क्या हो रहा, हमने सहयोग के बाहर, मतलब श्रीमाता जी के बाहर सहयोग में अपने अपने गुरु बना लिए. आप इस विषय पर आते हैं तो यही विषय ले लेते हैं कि लोग कुछ किसी व्यक्ति विशेष की तरफ जाकर, कहीं ना कहीं ऐसा हो रहा है कि श्री माता जी को हम बाजू में रख के कहीं और तो नहीं जा रहे हैं, इस टाइप का कुछ पिक्चर कहीं कहीं देखने को मिलता है. तो प्रदीप जी से मैं विनती करता हूं कि वही विषय ले. अगर आपको निर्विचारता है तो आपने करना क्या सहयोग में. सुबह शाम माँ के सामने हाथ खोल कर बैठ के आपकी यात्रा चल रही है, शाम को सोने से पहले आपने फूड शॉक कर ली, सहयोग का काम आप कर रहे हैं. लेकिन जब बीमार हम होते हैं, प्रॉपर हमारा ध्यान होता नहीं, इधर उधर की बातों में ज़्यादा लगे रहते हैं, तो फिर हम ढूंढते हैं यार ये परेशानी आ रही, इसका हल कहाँ मिलेगा. तो दूसरा सहयोग बताएगा, वो फलाने जो सहयोग है ना, वो बहुत अच्छा ध्यान कराते हैं, वो 10-20 पहले से होते हैं, फिर वो भी चला गया. ऐसे करते करते वहाँ पे एक ग्रुप बन जाता है. आप मुझे बताओ, जिसका ध्यान श्री माता जी नहीं करा सकते, कोई करा देगा उसको ध्यान. अभी नाम तो मैं इसलिए नहीं लूँगा, अगर मैं, मतलब ये गुरु घंटाल अगर 30 लोग हैं इस टाइम इंडिया में या 50 लोग हैं, अगर मैं 20 के नाम ले लिए और 30 के नहीं लिए, तो जो 30 के फॉलोअर है ना, वो कहेंगे वहाँ उन्होंने 20 के ही तो नाम लिए थे, हमारे वाले का तो नाम ही नहीं लिया था, इसका मतलब तो ठीक गुरु है. मतलब उसको प्रमाण दे देंगे ये तो ठीक वाला गुरु है, इसका तो नाम ही नहीं आना उसका. इसलिए जितने भी गुरु घंटाल है सहयोग में, माना कहा था ना कि सहयोग को, सहयोग के अंदर से खतरा है, बाहर से कभी खतरा नहीं होगा. जितना अटैक यहाँ होंगे वो माँ का नाम लेकर ये सहयोगी गड़बड़ करेंगे, जो तथाकथित सहयोगी है. आप मुझे एक बात बताओ, आज यहाँ लगभग 10,000 लोग प्रोग्राम में आए हुए हैं गणपतिपुले, और इतने सुंदर यहाँ पे प्रोग्राम होते हैं, श्रीमाते साक्षात विराजमान है. जब आपका इस 5 दिन के इस प्रोग्राम में ध्यान नहीं होगा, 2 महीने बाद कोई गुरुजी लेकर आएगा आपको, 400 लोगों को, 600 लोगों को अलग से यहाँ पे,
दो दिन के लिए चार दिन के लिए और आपको ध्यान कराया कर लेकर जाएंगे। चलो अपना मान ली भाई आपके गुरुजी की बहुत पावर है, माँ से भी ज़्यादा पावर है, ध्यान करा दिया। बबो ध्यान दिखना तो चाहिए, सारे बीमार हैं। अच्छा ये गुरु घंटाल करते क्या है? सबसे पहले ये अपने जितने फॉलोअर हैं ना उनको सामूहिकता से तोड़ते हैं। तो जब सेंटर नहीं जाने की जरूरत है, गणपतिपुले तो बिल्कुल भी नहीं जाना, वहाँ ध्यान थोड़ी ना हो रहा। निर्मल धाम तो वाइब्रेशन ही गायब हो गए, वहाँ बिल्कुल भी नहीं जाना आपने। सारी जगह वाइब्रेशन खत्म हो जा और वो जो गुरुजी इनके हैं वो बस उसी से वाइब्रेशन बहते हैं। आप सचमुच में ईमानदार से सोचिए इस बात को, यही हो रहा। अगर आप में हिम्मत हो ऐसे गुरुजी को पकड़ कर चार जूते लगाने की, चार दिन में से जो ठीक हो जाएगा। ठीक है तू गुरु है, तेरे पास पावर है, तू अब अपना अलग प्लेटफॉर्म बना ना, सहयोग से अपना अलग धर्म चला, जो मर्जी कर। माँ के नाम पे सहजोग में क्यों गंदगी फैला रहे हो आप? भोले भाले जो लोग हैं, जो नए साधक आए हैं, उनको अभी ज़्यादा जानकारी नहीं है, उनको सहज के नाम पे, ध्यान के नाम पे, उनको क्यों गलत रास्ते लेकर जा रहे हैं? लेकिन आप हम सब की जिम्मेदारी है, अगर हमारे पड़ोस में चीज़ हो रही है, आपकी ड्यूटी है उस भाई से, उस बहन से मिलो, उसको समझाओ। चूँकि ये और भविष्य में और तेजी के साथ जाएगी। जो भी सहज योगी किसी सामूहिकता से आपको कह रहा है वहाँ मत जाओ, वहाँ ध्यान नहीं है, सेंटर मत जाओ, बड़ी सामूहिकता मत जाओ, समझ लो गड़बड़ है। चूँकि नेगेटिविटी आप पे अटैक कब करेगी? वो आपको सामूहिकता से अलग लेकर जाएगी। आप देखते होंगे जब शेर शिकार करता है पहला झुंड में से अलग करता है, वही नेगेटिविटी का कार्य है। ये जितने गुरु घंटाल है इनका तो हिसाब से माता जी कर ही देंगे, लेकिन जो साधक है सचमुच में परमात्मा को खोज रहे थे, हमारी ड्यूटी है उनको बचाना। जिस जिस शहर में भी ये घटनाएं हो रही है आप लोग उनके खिलाफ खड़े होइए अपने ट्रस्ट के साथ। वहाँ लोकल में जो भी ट्रस्ट है, चाहे नेहला ट्रस्ट है, चाहे दिल्ली ट्रस्ट है, चाहे बॉम्बे ट्रस्ट है, कोई भी ट्रस्ट है, ऐसा नहीं कुछ गुरुजी ने। अभी क्या हो रहा, आने वाले टाइम में आप देखोगे ये गुरुजी जो है ना, जैसे सुधर जी से अप्रोच की कि हमें यहाँ जगह दे दो, तो नहीं दी, गलत काम के लिए जगह क्यों देंगे। तो ये भविष्य में बहुत जल्दी अपने ट्रस्ट भी गठित करेंगे। अब आपको लगेगा ट्रस्ट के लिए तो कहा था साथ रहो, लेकिन आपके जो ट्रस्ट है पुराने, आप देखो किसी ने एक पर्सनल ट्रस्ट बना लिया, दस आदमी ने इकट्ठे हो गए, तो इन लोगों से भी आपने बचना है। वो एलईटी से है नहीं है आपको ये जानकारी करनी पड़ेगी। हमारी सीसीआई इंडिया है, वो परमिट करती है ट्रस्ट बनाने के लिए, वो परमिशन उनके पास है क्या, देख सकते हो आप। चूँकि ये गुरु घंटाला परेशान होकर ट्रस्ट बनाएंगे, जब इन पर सारे ट्रस्ट अटैक करेंगे तो ये ट्रस्ट ही बनाएंगे। और आप एक बात का यकीन मानिए, निर्मल धाम से पवित्र जगह सहजों के हिसाब से दुनिया में है क्या? आप सुबह खोलिए निर्मल धाम का चैनल, 250 लोग उसको जो है ना मेडिटेशन करते हुए मिलेंगे उस पर, अगर आप देखोगे। और जो गुरु घंटाल है ना, इनके 1000 फॉलोअर, 2000 फॉलोअर, 3000 फॉलोअर, आप सोचिए आपसे जो जा कर रहा, अगर आप लोग नहीं सचेत हुए तो बहुत मुश्किल हो जाएगी। ये आपकी हम सब की ड्यूटी है, खाली ट्रस्टी की ड्यूटी नहीं है। ट्रस्टी तो हम आप लोगों के कारण ही तो ट्रस्टी है, आप हमारे साथ नहीं खड़े होंगे हम क्या कर लेंगे चार आदमी। आप गलत चीज का विरोध कीजिए, इन कुगुरुओं को जो है ना आप इनसे साधकों को बचाइए। क्योंकि सहयोग में जितना नुकसान करेंगे सहयोग के अंदर रह के माँ का नाम लेके ही करेंगे। अगर वो कहता माँ का फोटो हटा दो, माँ का नाम ना लो, तो लोग समझ जाएंगे, लेकिन वो कहेंगे माँ का फोटो लगाओ, लेकिन ध्यान वो कराएंगे। मैं आपको ईमानदार से बताता हूँ, अगर मेरा ध्यान है और मुझे मस्ती आ रही सुबह 4 बजे 5 बजे, मैं किस आफत में जुड़ूँगा? मैं मुझे है ना ताम झाम जोड़ूँगा और कभी ध्यान कराऊँगा? सबका ध्यान कराने के लिए बैठी ना हो, और जिसका ध्यान वो नहीं करा सकती तो वो गुरुजी कैसे करा देगा? अब सुदर्शन जी इसके बारे में कुछ बोल लेंगे आपको। मैं पहले इंग्लिश में बोलूँगा। There are many self-styled gurus in Sahaja Yoga. They are practicing Sahaja Yoga for many years and they have adopted some kind of, they have formed some kind of a cult
where people are actually attracted towards them. They have formed groups, and these people who are following these people, these gurus, are actually being diverted away from the collectivity. So this is the biggest sign that there is some problem, where collectivity is getting broken and people are getting attracted to some other person. Then that is the first sign that something is wrong. Second thing is, if one person's name starts getting mentioned many more times than Srimataji herself, or if your attention is on that person rather than Srimataji, then believe me, something is wrong. This is another sign. And for example, in Ganapatipule, there are groups of people who say that we will do deep meditation, special sessions in Ganapatipule. But you come in January, we will have a separate session. You need not come for the Ganapatipule seminar. Now, if you are not going to come to Ganapatipule seminar, where such a large collectivity is there, and you want to conduct a special session for your coterie of people, then something is really wrong. So people should understand and identify this kind of people. मैं कह रहा था कि बहुत सारे self-styled guru हो गए हैं सहज में. ये लोग collectivity को तोड़ देते हैं. और इनको पहचानने के दो main तरीके हैं. ये लोग आपको कुछ special deep meditation की बातें बताएंगे कि इनके session में इनके followers भी जो हैं कि इनके session में बड़ा गहरा ध्यान लगता है. अब आपको मिडलमैन चाहिए क्या श्रीमाता जी और आपके बीच में? आपका कनेक्शन तो डायरेक्टली होना है श्रीमाता जी के साथ. तो अगर कोई बोले कि कोई व्यक्ति विशेष आपको ज़्यादा गहरी अनुभूति दे सकता है और गहरे ध्यान में ले जा सकता है, तो ये बिल्कुल गलत है. दूसरी बात ये है, कलेक्टिविटी आपकी टूट रही है क्या? और तीसरी बात ये है कि उस व्यक्ति विशेष का वर्णन बार बार होता है क्या? इनसे आप कॉन्वर्सेशन करिए तो एक्स वाई जेड का नाम 10 बार आएगा, श्रीमाता जी का नाम एक या दो बार आएगा या आएगा ही नहीं. तो ये पहचानने के तरीके हैं. और हम लोगों को डायरेक्ट कनेक्शन श्रीमाता जी से बिठाना है. श्रीमाता जी ने जो जो चीज़ें स्पीच में बताई है, रोज़ स्पीच सुनिए, थोड़ा इंट्रोस्पेक्शन करिए, और श्रीमाता जी ने जो जो बताया है, ध्यान रोज़ करना है, क्लेंजिंग जब जरूरत पड़े करना है, वगैरह वगैरह, कलेक्टिविटी में रहना है, बिलीव मी, धीरे धीरे आप ग्रो करेंगे और आपकी सारी भ्रांतियाँ टूट जाएगी, सारी बाधा निकल जाएगी. तो हमको इन गुरुओं के चक्कर में नहीं पड़ना है. यहाँ पर हम नाम नहीं लेना चाहते हैं गुरुओं का, बट आप लोग खुद आइडेंटिफाई कर सकते हो. सिर्फ महाराष्ट्र में नहीं है, इंडिया में नहीं है, ये बाहर भी हैं. दीज आर एवरीवेयर बिकॉज दिस पीपल वॉन्ट अटेंशन एंड दे वॉन्ट फॉलोअर्स. वी हैव टू डिस्करेज दिस काइंड ऑफ पीपल एंड एस्टेब्लिश आर डायरेक्ट कनेक्शन विद श्रीमाता जी. अच्छा, आप एक चीज़ और नोट करना है, इनके जो फॉलोअर है वो इतने डेडिकेटेड है कि श्रीमाता जी के फॉलोअर डेडिकेटेड नहीं है इतने. अगर उनका डेडिकेशन हम लोगों के अंदर आ जाए ना, तो पूरा इंडिया जो है ना, दो दिन में सहयोगी हो जाएगा. वो इतनी तेजी के साथ जो है ना, एक किस्म से जैसे धर्म परिवर्तन कराते हैं ना, इस तरीके से लगे हुए हैं दिन रात 24 घंटे. आप जिस दिन पहले दिन सहयोग में आए थे, उस दिन को हमेशा याद रखें अपनी लाइफ में, किस गुरु ने आपको ध्यान कराया था. और अगर आपका ध्यान नहीं लगता, मैं एक बहुत छोटा सा आपको चीज बताता हूँ. पूरे लाइफ में आप जब आपको लगा ध्यान नहीं हो रहा, वो काम कर लेना. जिस दिन हम पहले दिन आए थे, लेफ्ट क्लियर हुई, राइट क्लियर हुई, बैलेंस किया, और रियलाइजेशन की जो पूरी प्रक्रिया है, आप इसको कर लो. आप समझो मैं आज ही आया. वो रियलाइजेशन की पूरी प्रक्रिया करके माँ का लेक्चर लगा लो, आप ध्यान में चले जाएंगे. हमेशा ये कीजिए. आप कुछ नहीं करना, कोई टेक्निक नहीं, जो माँ ने टेक्निक दे रखी बस उसको कर लो. और नहीं तो बीमारियाँ, नहीं पता नहीं कितनी बड़ी बड़ी बीमारियाँ आएगी. और इससे क्या होगा, सहयोग बदनाम होगा, माँ का भी नाम खराब होगा. आज हम मन्ना कोऑर्डिनेटर बने बैठे हैं, और पता लगा कल ये हॉस्पिटल में भर्ती हो रहे हैं, इनके फुलाने वो हो रहे, ये चीज़ हो रही, वो हो रही. तो मतलब आज हम डंके की चोट पर कहते हैं आप सहयोग में आ जाओ, आपकी सारी बीमारियाँ ठीक हो जाएगी. पता लगा सहयोग ही सारे अस्पतालों की लाइन में लगे हुए हैं, तो कौन विश्वास करेगा हमारी बात पर?
और जिस दिन आपके अंदर ईमानदारी आ जाएगी ना, उस दिन हर समस्या का समाधान हो जाएगा। बात यह है कि हम ईमानदार नहीं है। जिस दिन हम अपने प्रति ईमानदार हो जाएंगे, हम उस दिन श्रीमाता के प्रति भी ईमानदार हो जाएंगे, और ना हमें कोई बहका सकता, ना हमें कोई लालच में ले सकता, ना हमसे कोई प्रोटोकॉल भंग करा सकता, कोई दिक्कत नहीं। आप सोचिए, अगर आपकी फैमिली आपको टूर पर जाना कहीं, एक आदमी का खर्चा 10,000 है, चार आदमी 40,000 रुपया खर्चा फट से आप कर लोगे और दुनिया भर की नेगेटिविटी लेकर घर जाओगे। गणपतिपुले में अगर आप आ रहे हैं, आपका चार आदमी का खर्चा 20,000 का 30,000 का, तो आप कैलकुलेशन करोगे, कोई लेटर लिखेगा जी पूजा में नहीं बहुत ऐसा कुछ कम कर लो, कोई ये लिखेगा कोई वो लिखेगा, मतलब शर्म आनी चाहिए हम लोगों को। और आप सुनो, मैं आप एक लेटेस्ट आपको बहुत सुंदर उदाहरण देता हूँ। अभी हमारे निर्मल धाम में पूजा हुई, दीपावली पूजा, तो हमारी दो बड़ी पूजाएं होती है, जैसे यहाँ पे गणपतिपुले में बड़ी पूजा होती है, तो इनमें एक दिन की पूजा के हम थोड़े पैसे ज़्यादा रखते हैं, क्योंकि डेकोरेशन का खर्चा बहुत होता है, इंटरनेशनल पूजा होती है। तो पिछले कई सालों से वहाँ पे 5,000 रुपये हैं दिवाली पूजा के, एक दिन के जो पूजा के लिए आ रहे हैं, 500 रुपये, तो इस बार भी वो 500 ही थे। हमारे शहर के एक बहुत पुराने मतलब कोऑर्डिनेटर, उन्होंने धरना दे दिया निर्मल धाम में कि जी 500 रुपये ज़्यादा है। उसके चक्कर में दो सहयोगी और आए गुड़गांव से, उनके भी दिमाग, मतलब ये नेगेटिव आप कुछ भी लेकर बैठ जाओ तो सबका दिमाग बहुत जल्दी घूमता है, पॉजिटिविटी में बहुत कम घूमता है। आप नेगेटिव उठा लो किसी भी ट्रस्ट के खिलाफ, देखो फिर कैसे हवा की तरह चीज़ें फैलती है। उनको तो लगे ये सारा पैसा ट्रस्ट ही खा रहे, इन्हीं के घर में जा रहा तुम्हारा सारा पैसा। तो वो लोग जो है ना, उनके चक्कर में दो फैमिली आके वो निर्मल धाम के गेट से वापसी चले गए कि पैसे बहुत है। आप यकीन करेंगे, जिस भैया ने बताओ सहयोगी भी यहाँ आए हुए हैं, उस दिन से वो अस्पताल के चक्कर काटे पता नहीं 50,000 रुपये लग लिया या 1,00,000 रुपये लग लिया। वहाँ 500 रुपये में आप बताया गई थी, मतलब 500 रुपये में आप परमात्मा की पूजा कर रहे हैं, आनंद ले रहे हैं, मजे ले रहे हैं। तो ये तो हमारी मानसिकता होगी। हर ट्रस्ट के पास एक सिस्टम है, एक व्यवस्था है। कोई भी ट्रस्टी हो चाहे लीडर हो, उसके हाथ में कोई फाइनेंस नहीं होता। फाइनेंस की टीम एक अलग होती है, बाकायदा ऑडिट होता है सारी चीज़ें। आप लोग, दूसरी बात, अगर आप लोग विश्वास नहीं करोगे अपने ट्रस्ट पे, तो फिर ट्रस्ट का तो मतलब ही ट्रस्ट है। ट्रस्ट का मीनिंग क्या है? अगर आपको ट्रस्ट ही नहीं है तो फिर किस बात का ट्रस्ट है? दूसरी बात, मेरा जो अनुभव है पिछले कुछ सालों से, हो सके सुदर्शन जी का भी रहा हो, सहयोग में हमेशा हिसाब किसको चाहिएगा? जिसने कभी 100 रुपये नहीं दिए हो। हमारे शहर में 10-12 लोग थे, उनको हमारा हिसाब चाहिए था। हमारे फाइनेंस के इंचार्ज है जनिंदर जी, मैं उनसे रिक्वेस्ट करी, मगर पिछले 10 साल का इनका रिकॉर्ड निकाले, उन्होंने दिया कितना है इनको हिसाब चाहिए। आप यकीन करेंगे, उन 10 आदमी का पिछले 10 साल में 10 रुपये का योगदान नहीं है। भाई फिर तुम्हें हिसाब किस बात का थे? हिसाब तो तभी देंगे ना अगर तुम्हारा कुछ जमा हो यहाँ। चूंकि जो डोनेशन देगा वो हमें थोड़े ना दे रहा, डोनेशन तो आप श्रीमाता को दे रहे हैं ना, तो हिसाब उनसे लो जाकर, चैतन्य पर ले लो ना। अगर तुम मुंह से बात कर रहे सारी, जैसे अभी गुरु की बात आई थी, कहीं ना कहीं हम लोगों को वाइब्रेशन नहीं आते, ये हकीकत है। हम एक दूसरे को बेवकूफ़ बना रहे, खुद को बेवकूफ़ बना रहे। जिस दिन आप लोगों को वाइब्रेशन आएंगे, आप अपने वाइब्रेशन पर जज करोगे ये बात झूठ है या सच है। अभी जो व्हाट्सएप आ रहे हैं ऐसे दौड़ा देते हो ना, वो नहीं दौड़ाओगे आप, किसी गुरु के पीछे नहीं लगोगे आप। चैतन्य को हमने छोड़ दिया साइड में, माँ को छोड़ दिया अलग। श्रीमाता ने क्या कहा हमेशा कि तुमने अपने ट्रस्ट पर विश्वास करना है। श्रीमाता जी खुद ट्रस्टों से हिसाब नहीं लेते थे, उनको विश्वास था। ये 10-20 लोग जिनका कोई योगदान नहीं, उनको नहीं है, और 10 लोगों ने पूरी सामूहिकता का माहौल खराब कर दिया, पूरे इंडिया की, पूरे वर्ल्ड की। आप देख रहे होंगे वहां से चलता है कि निर्मल धाम में पैसा मत दो, पैसा मत दो। आप यकीन मानिए, उनके कहने से हमारा 50% जो है ना डोनेशन डाउन चला गया, लेकिन पूरे साल का जो टोटल डोनेशन है वो हमारा डबल होगा। अब ये खेल क्या है तो मेरी भी समझ में नहीं आज तक। इसलिए आप अपने ट्रस्टों पर ट्रस्ट कीजिए,
विश्वास कीजिए, चूंकि ट्रस्ट श्रीमाता जी के हैं, हमारे है ही नहीं। आज उस ट्रस्ट में मैं हूँ, सुदर्शन जी है, कल दूसरा होगा, परसों आप होंगे, तरसों ये होगा, पहले कोई और था, ये सिस्टम है सहयोग का। अगर हम ऐसे गले कूचे की टुच्ची लड़ाई करेंगे तो फिर निर्विचार कब होंगे, परमात्मा को कब पाएंगे हम, सहयोग का कार्य कब करेंगे। नेगेटिविटी का तो काम है तुम्हें दूसरे रास्ते पर लेकर जाने का, तुम भी तो सोचो, तुम्हें मानव वाइब्रेशन दिए ना, ये किस दिन काम आएंगे। एक आम आदमी की तरह अगर हमें कोई भी भ्रमित कर लगा झूठ सच बोल के, तो फिर आम आदमी में और हम में अंतर क्या है ये तो बताओ मुझे। तो वो तो जो भीड़ थी, भेड़ चाल थी, उसी में हम आ गए। आप जज करें अपने सिस्टम पे, बहुत चीजें ठीक हो जाएगी। और अपने जो भी प्रोजेक्ट है सहज के, चाहे वो किसी भी ट्रस्ट में है, आप दिल खोल कर पैसा दीजिए। चूंकि या तो आप प्रोजेक्ट में सीमाता जी के पैसा दे लो, या तो आप अस्पताल में दे लो, मर्जी आपकी, देना तो पड़ेगा। यहां आपको अपनी मर्जी से देना, अस्पताल में आपने उनकी मर्जी से देना। या तो आप देख सकते हो मेरी पॉकेट अलाउ करती है 1000 रुपए, तो 1000 देना, वहां आप देखोगे नहीं, वहां तो आपको लाख जमा कराने तो कराने पड़ेंगे, जैसे मर्जी करो। बात हो सके कड़वी लग रही हो आपको, लेकिन हकीकत यही है, सच्चाई यही है। जय श्री माता जी। जय श्री माता जी। थोड़ी सी समय की पाबंदी है, तो अगला एक क्वेश्चन है उस पे आते हैं कि आजकल सहज योगा में कुछ नए टर्मिनोलॉजीज यूज हो रहे हैं जो पहले सहज में नहीं यूज किए जाते थे। कुछ ऐसे टर्मिनोलॉजीज है, वो क्यों यूज हो रहे हैं, उसका क्या असर सहज योगा पे फ्यूचर में आ सकता है। सो सुदर्शन जी से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि इसके बारे में थोड़ा बताएं। I'll tell you about one incident. Few leaders had gone to Sri Mataji and they had made big files and that we are doing some corporate meditation course, etc. Sri Mataji said, I have already, and they had done some work on that. Sri Mataji said, I have already told you everything about Sahaja Yoga. So Sahaja Yoga is absolutely traditional. It is very simple, very straightforward, and there is nothing to be discovered or invented. If we can keep to what Sri Mataji has taught, the terminologies that she has told and used, because every word of Sri Mataji is like a mantra. If she has said thoughtless awareness, that is the first stage. Who are we to use mindlessness, mindfulness or thoughtlessness, etc.? We should use thoughtless awareness. If she has talked about bandhan, we sometimes use collective bandhan. Now, where has Sri Mataji used collective bandhan, for example? It is a different name, different nomenclature altogether. Now, Sri Mataji has said that, you know, I have given you birth from my Sahasrar, like Sri Ganesha, where father had actually no role. But now people are using for Sir CP, instead of Sir CP, they are using Papaji, Papaji, Papaji. What role has Papaji got to do with our Sahaja Yoga? Nothing. So all these new terminologies, new words that are coming, for example, silent meditation, deep meditation, where has Sri Mataji used the words like deep meditation? If she has used Sahaja Yoga, now we want to do Sahaja Yoga under the guise of some other name, because we don't want to be straightforward. Instead of using Sahaja Yoga, we will use some other terms like inner peace or something. So we will teach Sahaja Yoga actually, but eventually through other route, in a very subtle manner, not offending the sensibilities of people. Now tell me, if Sri Mataji has done that, had we come to this state of Sahaja Yoga? She was very straightforward, blunt. She called spade, black a black, not gray. It was as straightforward as possible. So we have to use that traditional method, terminologies, words which Sri Mataji has used,
and not beat about the bush. मैं हिंदी में बता देता हूँ. आजकल हम लोग बहुत सारे नए नए शब्द सहयोग में इस्तेमाल करते हैं जो श्री माता जी ने इस्तेमाल नहीं किए, और बहुत सारी सीधी चीज़ें श्री माता जी ने एकदम सीधे सीधे शब्दों में बताया. निर्विचार समाधि है या जो भी है. आजकल हम अलग अलग टर्मिनोलॉजी, साइलेंट मेडिटेशन, डीप मेडिटेशन, कलेक्टिव बंधन, जबकि श्री माता जी ने कभी यूज़ ही नहीं किया. व्हाट इज़ कलेक्टिव बंधन? इट इज़ ओनली बंधन. और इस तरह के बहुत टर्मिनोलॉजी हम नहीं यूज़ करते हैं जो बहुत सारे कुगुरु वगैरह यूज़ करते हैं, माइंडलेसनेस और ये सब. सो ये हमें यूज़ नहीं करना है. अभी हमको थॉटलेस अवेयरनेस यूज़ करना है, और श्री माता जी के बताए हुए सीधे सादे तरीके हैं प्रचार करने के. श्री माता जी सिर्फ थोड़े से बोलने पे और रियलाइजेशन दे देती है. हम लोग भी वैसे कर सकते हैं, पर हम लोग बहुत उसको कॉम्प्लेक्स बनाते हैं. हमने कोर्स बना दिए हैं सहज योगा के. श्री माता जी के एक स्पीच में है सहज योगा के, देर कांट बी एनी कोर्सेज इन सहज योगा. हम क्या कोर्स बना रहे हैं? सहज योगा एकदम सिंपल सी चीज़ है, रियलाइजेशन देना और बेसिक फॉलो कराना है, दैट्स इट. तो हमें सहज योगा को रीडिफाइन करने की ज़रूरत नहीं है, नए टर्मिनोलॉजीज यूज़ नहीं करनी है. और श्री माता जी ने जो जिस प्रकार से बताया है, कोई भी नई चीज़ अगर आपको लगता है कि कोई नहीं बता रहा है, तो आप देखिए स्पीच में है कि आप पूछिए कि स्पीच में यह चीज़ कहाँ पे है. श्री माता जी सेड एवरीथिंग, डिस्कवर्ड एवरीथिंग. सो लेट अस नॉट रीडिफाइन एंड मेक सहज योगा इनटू समथिंग डिफरेंट. Let us keep it traditional and simple. Because Shri Mataji के कहे गए सारे सब मंत्र हैं, और जब हम शब्दों की मर्यादा नहीं रखते और नए टर्म्स से उसी चीज़ को बुलाते हैं, तो वहाँ बाधाज भी आ सकती है. जय श्री माता जी. जय श्री माता जी. अच्छा, मैं आप लोगों से पूछता हूँ, हम किसी भी सहयोगी में, पूरी दुनिया का कोई भी सहयोगी हो, क्या श्री माता जी से ज़्यादा समझदार या अवसार है आपके हिसाब से, लगता है आपको? तो जो सहयोग उन्होंने दे दिया, उसमें आप काट छाँट कैसे कर सकते हो? अगर काट छाँट कोई कर रहा है उसमें, तो कहीं ना कहीं मतलब वो बाधित है, एंटी सहयोग कार्य वो कर रहा है. सहयोग श्री माता जी का है, जैसे उन्होंने बताया उसी को उसे वैसे फॉलो करना है. अगर किसी को काट छाट करनी है तो वो अपना अलग चीज़ें चला ले, सहयोग को ख़राब ना करे. अच्छा, जैसे गुरु घंटालों की बात आई थी, आप कभी वॉच करना, जितने भी ये गुरु घंटाल है, इनके फैमिली बैकग्राउंड आप देखना, इनके घर में परेशानी दुनिया भर की, घर में झगड़े इनके, कुछ को तो मैं जानता हूँ पर्सनली, उनके माँ बाप ने उनको अपनी प्रॉपर्टी से बेदखल कर रखा, उसने अपने भाइयों पर, अपने माँ बाप पर मुकदमे कर रखे. जो ये तथाकथित गुरु घंटाल है, आदि गुरु दत्तात्रेय का अवतरण कहता है कोई, कोई कहता है मैं सदाशिव का अवतरण हूँ, मतलब सदाशिव माने कहा कि अवतरण नहीं लेते, तो सहयोग में सदाशिव के भी अवतरण आएंगे. तो आप सचमुच में अगर सहयोग करना है, सहयोग इतना आसान है, सहयोग में अगर आप भोड़ापन आपके अंदर है ना, इससे आसान दुनिया में कुछ नहीं है, और आप ज़्यादा चतुर है तो इससे कठिन भी कुछ नहीं है. चतुराई का सहयोग का कोई लेना देना नहीं है. आप माँ को फॉलो कीजिए, चूँकि सहयोग श्री माता जी का है, उन्होंने दिया है, कुंडली केवल उनको पहचानती है. अच्छा, कुछ लोग मंत्रों का जाप पर लगा दे, गणेश जी का मंत्र ले ले, हनुमान जी का ले ले, भैरवनाथ जी का ले ले, ठीक है, जहाँ तुम्हें जरूरत हो मंत्र लो, लेकिन अगर बीच में माँ नहीं है, श्री माता जी का नहीं है, गणेश जी आपको हमें जानते हैं क्या? एक सेकेंड में उठाएगा, पता नहीं कहाँ डाल देंगे. जो हमारे काम है ना, वो तो हम इसीलिए टिके हुए हैं यहाँ भी कि वो उनका प्रोटेक्शन हमें है, वो गणों को संभाल कर रखती है, नहीं तो हम सबकी पिटाई होने में कोई देर नहीं लगे. इसलिए केवल और केवल श्री माता को समर्पित रहो. सारे देवी देवता हमें भी इसलिए जानते हैं, हमारे काम करते हैं, चूँकि वो जानते हैं. अगर उन्होंने गलती से मुँह फेर लिया ना हमसे, तो दुर्दशा होने में देर नहीं लगे. जय श्री माता जी. थैंक यू. अभी कुछ सवाल हो, अभी तक जो टॉपिक्स डिस्कस हुए तो उसके बारे में अगर किसी के सवाल हो, तो गिने चुने थोड़े सवाल लेंगे. जय श्री माता जी. मेरा सवाल ये था
कि काफ़ी एक ऑब्जर्वेशन ऐसा हुआ कि युवा तो मैच्योर होते नहीं हैं, मतलब इतना मैच्योरिटी उनको होता नहीं है, तो उनके पेरेंट्स को अगर बताया जाए कि देखो आपका बेटा थोड़ा ऐसा ये थोड़ा ढंग में एक्टिविटीज़ कर रहा है, तो उससे श्री माता जी का नाम खराब हो सकता है, सहजोगा का नाम खराब हो सकता है, तो पेरेंट्स भी ऐसे उनको सपोर्ट कर लेते हैं बच्चों को काफ़ी जगह, नहीं नहीं मेरा बेटा वैसा करता नहीं, शायद वो उसके वजह से वैसा हुआ होगा, मेरा बेटा तो उसको सर्टिफिकेट दे देते हैं। जैसा कि हम लोग छोटे थे, मतलब स्कूल में थे, तो हमारे स्कूल में भी एक मर्यादा होती थी, लड़के अलग बैठते थे, लड़कियाँ अलग बैठती थी, बात करना हमको अलाउड नहीं था हमारे स्कूल लाइफ में, और छेड़छाड़ अगर गलती से कोई लड़की का कर दिया किसने, तो लड़की के माँ बाप तो बाद में पिटाते थे, पहले अपने माँ बाप मारते थे, पिटाते थे, ये वो दौर था। तो इसमें जो एक प्रोटेक्शन होता है युवाओं को अपने पेरेंट्स से, इससे तो उसके लिए मुझे थोड़ा आपका सजेशन चाहिए, क्या करना चाहिए। जय श्री माता जी। जय श्री माता जी। मैं वही बोलूँगा जो श्री माता जी ने हमें बताया, कि पहले तो एज अ सहयोगी पेरेंट हमें अपने, हम अपने बच्चों के ट्रस्टीज हैं, ठीक है। उन्होंने बोला कि ये जो रियलाइज सोल है वो जन्म लेना चाहते हैं, आपके बच्चे हैं, ये जैसे भैया ने बताया ये सहयोग का फ्यूचर है, पर उन्हें उनसे डिटैच रहना है, और ये पूरी कलेक्टिविटी की जिम्मेदारी है कि हमारा जो फ्यूचर है वो कैसा है। जैसे किसी को भी ऐसे लगे कि नहीं कहीं कुछ गलत हो रहा है, उनके माँ बाप जो बच्चों के माँ बाप से कुछ बताया, तो उनको उनका बात का बुरा नहीं मानना है, और उस पर गौर करना है कि अगर ऐसा कुछ है तो उसके सच्चाई में जाए, और उनको हम सही मार्गदर्शन दें, समझाएं कि श्री माता जी ने इस विषय में क्या कहा है, और उनको मतलब जो सही चीज़ है वो करने को बताएं। पेरेंट्स को गलत चीज़ को सपोर्ट कतई करना ही नहीं चाहिए, गलत चीज़ को सपोर्ट करके वो खुद भी नीचे चले जाते हैं। पेरेंट्स ऑल्सो शुड नॉट सपोर्ट एनी रॉन्ग डूइंग ऑफ देयर किड्स ऑफ देयर चिल्ड्रेन इफ इट इज़ नॉट इन अकॉर्डेंस विद सेज प्रोटोकॉल्स, अदरवाइज इफ दे आर सपोर्टिंग समथिंग रॉन्ग दे विल ऑल्सो गो डाउन। नेक्स्ट क्वेश्चन। अगर आपको सचमुच में प्रेम है अपने बच्चे से, तो आप जो दूसरे ने गलती बताई उस पर एक्शन लेंगे, लेकिन अगर मोह है तो आप फिर उसमें इफ बट करेंगे, उसकी गलती ऐसे है वैसे है। आप मुझे एक बात बताइए, अगर सुदर्शन का बेटा कोई गड़बड़ कर दे तो हम क्या है ना उसको सबको बता देंगे, इसके बेटे ने ये कर दिया, इसके बेटे ने वो कर दिया, पूरी दुनिया में आप पूछ लो, लेकिन अगर अपने बेटे ने कर दिया तो उसकी सोचेंगे इसकी हवा पड़ोसी को भी ना लग जाए क्या किया इसने, क्योंकि प्रेम नहीं है। जिस दिन प्रेम होगा ना सचमुच में हम सब के अंदर, तो बच्चे हमारे खुद ब खुद ठीक हो जाएंगे, क्योंकि हमारे बच्चे अपने माँ बाप को देख रहे हैं, हमारे माँ बाप घर में है कैसे। अगर घर में कोई पूछने के लिए आया आपको और आपने बेटों कह दिया गेट पे मना कर दिया, पापा यहाँ है नहीं, मना करा दिया, और फिर आप उसको कितना भी ज्ञान दो, बेटा सच बोलना चाहिए जीवन में, बेटा को पता कैसा सच बोलना चाहिए, पापा ने कैसा सच बोल दिया, ईमानदार हमें होना पड़ेगा, बच्चे तो खुद ब खुद हो जाएंगे। जय श्री माता जी। जय श्री माता जी। हमारा इधर एक इंसिडेंट आया था, एक युवा था, युवा से सहयोगी था, और उसका एक अफेयर था एक छोकरी से, बट सी वाज नॉट ए सहयोगी। तो उसने उसको सेंटर में लेके गया, रियलाइजेशन दिया, फिर वो दोनों सेज में आने लगे, बट वो पहले से गर्लफ्रेंड था, बोलता है उससे शादी करना है, तो ये मर्यादा है कि मर्यादा का बाहर है? बहुत अच्छा, बहुत ही करंट टॉपिक है ये बात। सबसे पहले तो श्री माता जी ने बताया कि हमें प्योर रिलेशनशिप्स रखने हैं, और प्योर रिलेशनशिप्स यानी, और श्री माता जी ने कई स्पीचेस में बताया कि अगर आप सहज में अप्लाई कर रहे हो, आपके मैच नहीं हो रहे, आप बाहर भी कर सकते हो। बाहर करने में भी श्री माता जी ने बताया कि प्योर रिलेशनशिप है, अगर आपको कोई पसंद हो और आप उनसे शादी करना चाहते हो, तो आप किस तरह से उनको अप्रोच करते हो। जैसे अगर आपको कोई पसंद है तो उनके माँ बाप के थ्रू बात करके, ये वैसा। पर यहाँ पे क्या होता है कि बहुत बार हम कंफ्यूज कर जाते हैं, जो मार्केटिंग में लव जिसको बोलते हैं या रोमांस जिसको बोलते हैं, हम उसको इमोशनल लेवल पे ले लेते हैं, पर हम जब श्री माता जी जब लव की बात करते हैं, वो है
डिवाइन लव, दैट इज प्योर लव. तो वो अगर किसी के लिए है तो आपको अपनी मर्यादा समझेगी और आपको उसको उस मर्यादाओं में ही उस रिलेशनशिप को आप आगे ले जाएंगे, ना कि आप जो अभी हम सुनने में आते जैसे लव अफेयर्स हो गए या रोमांस हो गए, ये सब चीज़ें सहज के ट्रेडिशन में फिट नहीं बैठते, बिकॉज उसमें इम्प्योरिटी है, वो एक प्योर रिलेशनशिप नहीं है. तो अगर आप कलेक्टिविटी में भी, मैं यही बोलना चाहता हूँ कि अगर कोई ऐसे आपको अप्रोच करते हैं तो आपको ये बताना कि आप इफ़ यू आर इन रिलेशनशिप टू गेट एंगेज एंड मैरिड, दैट इज़ प्योर. पर इसके आगे क्या, आप अगर वो बस एक टाइम पास चल रहा है तो दैट इज़ नॉट अलाउड इन सहज योगा. ऑफकोर्स यू कैन गेट एंगेज, यू कैन इंट्रोड्यूस योर स्पाउस देयर फैमिलीज टू सहज योगा, दैट इज समथिंग दैट श्री माता जी हैज़ ऑल्सो हैव एंकरेज्ड, बट नॉट एट द कॉस्ट ऑफ इम्प्योर रिलेशनशिप्स. जय श्री माता जी. श्री माता जी हैज़ नॉट प्रोहिबिटेड मैरिजेस आउटसाइड ऑफ सहज योगा एंड देन गिविंग रियलाइजेशन टू his or her spouse. This is permitted. And clearly, you cannot select out of sahaja yogis yourself. But people are taking advantage of this in a very sly manner, and they present facts in a different manner. So one should be truthful in this matter. If you are engaged to somebody, not a sahaja yogi, you are getting married and then give realization, that is okay. But if you are playing with this, then it is going to backfire. सहज योग में बाहर शादी करके अपने स्पाउस को हम लोग रियलाइजेशन दे सकते हैं, सहज में ला सकते हैं, पर हम लोगों को खुद सहज योगीज में सर्च करके और उस इस सारी सिचुएशन को मैन्युपुलेट करके सहज मैरिजेस नहीं करनी है. जय श्री माता जी. पीछे कॉर्डलेस माइक भेजे हैं, किसी को कुछ क्वेश्चन है तो पीछे. जय श्री माता जी. मेरा प्रश्न है कि रीमैरिज के क्या बेनिफिट हैं और किन को रीमैरिज स्पेशली करनी चाहिए? रीमैरिज श्री माता जी ने इंट्रोड्यूस किया, एक तो है कि ताकि जो दोनों जोड़ी है उनकी एक ऑस्पिशियस शुरुआत हो मैरिज की, क्योंकि वो दोनों श्री माता जी को अभी मानते हैं. तो आपने बहुत सारी स्पीच में भी सुना होगा कि श्री माता जी जब श्री माता जी के साक्षात रूप में या जब ये पूजाओं में शादियां होती हैं तो सारे देवी देवता आते हैं निमंत्रण से और उनको आशीर्वादित करते हैं, तो एक बहुत बड़ी ब्लेसिंग हो जाती है. और ये मैंने बहुत सारे रीमैरिड कपल से भी सुने हैं जो बहुत अच्छे से ध्यान कर रहे हैं, श्री माता जी को की तरफ रिकग्निशन है, तो उनका रीमैरिज के बाद काफ़ी कुछ चेंजेस आते हैं इन टर्म्स ऑफ चक्रास, इन टर्म्स ऑफ देयर स्थिति. तो दैट इज़ वाई हम लोग इंकरेज करते कि रीमैरिज अगर दोनों जो कपल है जो बहुत टाइम से सहयोग कर रहे हैं और श्रीमाता की तरफ पूर्ण श्रद्धा है वो रीमैरिज करे और इसका आशीर्वाद वो ले. रीमैरिज में भी मैरिज जैसी ही ब्लेसिंग्स है. श्रीमाता जी ने गणपतिपुले में बहुत रीमैरिजेस करी है, मैंने भी यहाँ पे रीमैरिज करी, क्योंकि जब मेरा रियलाइजेशन हुआ था तब मैं ऑलरेडी एंगेज था और उसके बाद में हमने यहाँ पे रीमैरिज करी और उस समय मेरी वाइफ वॉज नॉट रियलाइज्ड. सो यहाँ आप सभी को, जिन लोगों ने सहज के बाहर मैरिज की है अपनी, उनको गणपतिपुले में सहज मैरिजेस के और इस स्थान के पवित्र का फ़ायदा उठाने के लिए री मैरिज जरूर कर लेना चाहिए. जय श्री माता जी. नेक्स्ट क्वेश्चन. मैं एक ही शब्द में इसको समाप्त करूँगा. श्रीमाता ने बताया कि जो मेरे सामने शादी करते हैं वो मेरे चित्त में होते हैं, मेरी अटेंशन में होते हैं. अब भाई आप परमात्मा की अटेंशन में चले गए, इससे बड़ा आशीर्वाद क्या होगा? बस इतना ही है. जय श्री माता जी. मेरा एक प्रश्न है कि बहुत से शहरों में जहाँ नेशनल ट्रस्ट के भी सेंटर हैं, लाइफ टनल के भी सेंटर हैं, तो कलेक्टिविटी में आपस में दोनों में बहुत काफ़ी प्रेम होता है. कोई कहता है हमारे सेंटर में आओ, कोई कहता है हमारे सेंटर में आओ. इस समस्या का कैसे समाधान हो और सेंट्रल लीडर की और या स्टेट लीडर की या हमारी जो ट्रस्ट है, सेंट्रल कमेटी है, उसके क्या मतलब नियम कायदे होने चाहिए, क्या मैसेज होना चाहिए, इसके बारे में गाइड करें. देखिए, श्री माता जी ने जो बताया है
और जो अपने इंस्ट्रक्शंस दिए हैं हमें उन्हीं के मुताबिक काम करना है। ये सेंट्रल कमेटी ऑफ इंडिया और सारी लाइफ इटर्नल ट्रस्ट का यही एक उद्देश्य है। हम लोग कुछ नई चीज़ नहीं करते। अब जैसे श्री माता जी ने गणपतिपुले के बारे में इतने स्पीचेस है, कम से कम एक डजन के ऊपर, कि यहाँ पर आपको आना पड़ेगा, यहाँ पर आपको देवी देवताओं का जैसी कॉन्ग्रीगेशन है, यहाँ पे ये महागणेशा का स्थान है, यहाँ गणेशा कंप्लीट मैच्योर्ड फॉर्म में है, ये अष्टविनायका के पीठाधीश है, इतनी सारी चीज़ें यहाँ पे बताया कि यहाँ पर आप स्वाभाविक रूप से क्लेंस हो सकते हो। और 20 साल करीब करीब श्री माता जी यहाँ पे आते रहे, 85 से 2003, और नौ दस दस दिन के प्रोग्राम होते थे। तो अगर कोई आपको सेंटर कोऑर्डिनेटर बोले कि आपको गणपतिपुले नहीं आना है, तो फिर आप समझ लीजिए कि आपको क्या करना है। आप अपने वाइब्रेशंस देखिए, श्री माता जी विल गाइड यू। नारगोल में श्री माता जी ने सिर्फ एक पूजा करी, और उसमें भी जो उस समय के लीडर थे उन्होंने मुझे बताया श्री माता जी वॉज नॉट हैप्पी गोइंग देयर। रियलाइजेशन, नारगोल में सहस्त्रार जरूर खोला पर वहाँ श्री माता जी ने 195 की पूजा हुई थी और उसमें भी शी वॉज नॉट हैप्पी। सो जिस स्थान पर श्री माता जी ने पूजा नहीं करी, अगर वहाँ पर हम क्रिसमस पूजा जाके करेंगे, तो फिर ये श्री माता जी के कथन के अनुसार है या नहीं है। दूसरी बात है, श्री माता जी ने सब बर्थडे पूजा करी निर्मल धाम में, और उन्होंने कहा कि यहाँ पर सारे विश्व की एम्बेसीज हैं, तो यहाँ पर जब लोग आते हैं पूजा करते हैं तो सब एम्बेसीज के द्वारा सब देशों में चैतन्य चला जाता है। अब बर्थडे पूजा वहाँ पर नहीं करके अगर हम लिंगा में छिंदवाड़ा में जाके बर्थडे पूजा करते हैं, और लिंगा में जो 2008 में पूजा हुई थी वो पूजा में मैं भी गया था, और उस समय के इंसिडेंट्स के बहुत विटनेस है। श्री माता जी ने कहा था कि यहाँ पर भूत है, मेरे बच्चों को तकलीफ होगी, यहाँ से निकलो। वो लिंगा में जाना नहीं चाहती थी जो उनके लिए रूम बनाया गया था, और इसके लिए कई विटनेसेस नर्स हैं वहाँ के, उस समय जो श्री माता जी की गाड़ी चलाते थे वो सब हैं। तो काफ़ी उस समय ये चर्चा हुई थी, पर कुछ ट्रस्ट वहीं पर बर्थडे पूजा करना चाहते हैं, निर्मल धाम में नहीं आना चाहते। तो आप ये समझिए कि हम लोगों को श्री माता जी को खुश करना है, उनकी बातें माननी है, या फिर हमें अपना ही कुछ साम्राज्य स्थापित करना है। आप लोग सिर्फ स्वयं के गुरु हो, वाइब्रेशंस आपको गाइड करी, हमें भी गाइड किया। मैं भी नेशनल ट्रस्ट के लिए कोऑर्डिनेटर था कई साल, 2005 से 2009। मैंने भी पढ़ पढ़ के डॉक्यूमेंट और वाइब्रेशंस के द्वारा ही समझा है, और वी आर नाउ ट्राइंग टू फॉलो द राइट पाथ। और आपको अगर कोई कोऑर्डिनेटर बोले कि इधर मत जाओ उधर मत जाओ, आप वाइब्रेशंस देखिए। अगर वो बोलते गणपति बोले नहीं आओ, यहाँ के फॉर्म्स हम साइन नहीं करेंगे, आप वाइब्रेशंस देखिए, आप स्वयं के गुरु हो। तो जिस चीज़ में वाइब्रेशंस आए और शिमाचा जी ने स्पीचेस में कहा है, हमें वो फॉलो करना है। तो आप सेंटर कोऑर्डिनेटर क्या बोलता है उस पर मत जाइए, आप श्री माता जी क्या कहना चाहती है आप अपनी मॉर्निंग मेडिटेशन में क्वेश्चन पूछिए, यू विल गेट योर आंसर। रिगार्डिंग लाइफ इटर्नल ट्रस्ट, अब यह टॉपिक मैं टच नहीं करना चाहता था, पर चूंकि क्वेश्चन ये आ गया है, लाइफ इटर्नल ट्रस्ट की ट्रस्ट डीड श्री माता जी ने 1972 में स्वयं लिखी, और उसके जो ऑब्जेक्ट्स है वो आप वाइब्रेटरी लेवल पर देख लीजिए, हमारी sahajyoga.mumbai.org वेबसाइट पर भी दिए हुए हैं, और वही जाके दूसरी ट्रस्टों की भी वाइब्रेशन देख लीजिए और उनके ऑब्जेक्ट्स देख लीजिए, सारे पॉलिटिकल है। और उसमें सहयोग जो डिस्क्राइब किया हुआ, उसमें श्री माता जी को सब सर्वियंट रखा है, लोअर लेवल पे रखा है, उसको बड़ा सूक्ष्म रूप से ट्विस्ट किया गया है। इस पर तो मैं पूरी प्रेजेंटेशन देके बता सकता हूँ। अब ये सेमिनार में ये सब इतनी डिस्कस करने की बात नहीं है, पर आप वाइब्रेटरी लेवल पर देखिए, आप लोगों को नारगोल के बजाय गणपतिपुले आना चाहिए। मैं ये इसलिए नहीं कह रहा कि हम लोग इस जगह का संचालन करते हैं, मैं कह रहा हूँ कि आपके आध्यात्मिक उत्थान के लिए ज़रूरी है। छिंदवाड़ा के बारे में हम कहते हैं कि लिंगा में जो जगह है वो ऑस्पिशियस नहीं थी उस समय, श्री माता जी वॉज नॉट हैप्पी। जब श्राइन पे गई थी वो बर्थ प्लेस पे, शी वॉज हैप्पी, बड़ा अच्छी वाइब्रेशंस है। आप श्राइन पे जाना है जाइए, पर लिंगा में जो पूजा होती है जहाँ पर लैंड ली गई है, दैट इज़ नॉट ऑस्पिशियस प्लेस, आप उसको अवॉइड करिए।
और इसी तरह जो चीज सही है श्री माता जी ने जो बोला है हमें वो फॉलो करना है. आप लोग एक चीज समझिए, श्री माता जी ने अपने पूरे लाइफ में जो क्रिसमस पूजा है ज्यादातर यहाँ पे की, और उनके बाद में हम किसी दूसरे जगह शुरू करते हैं तो ये तो खुद ही सोचना पड़ेगा. जैसे सुदर्शन जी ने कहा कि बर्थडे पूजा निर्मल धाम में होनी चाहिए, हम नहीं कह रहे, हम आपसे कुछ चीज़ शेयर करते हैं. कई बार कोई चीज़ जो है ना दिमाग में नहीं होती, लेकिन जब सही बात सामने आती है तो क्लिक करती है. अपने पूरे लाइफ में श्री माता ने एक भी पूजा बर्थडे लिंगा में या छिंदवाड़ा में नहीं की, केवल एक पूजा की और वो भी निराकार में हुई. श्री माता जी चले गए नागपुर, मतलब एक भी पूजा साकार में नहीं हुई, खाली शायद एक गणेश पूजा कुछ हुई थी कुछ साल पहले. हाँ, दूसरी बात मैं आपसे एक क्वेश्चन करता हूँ, आप ही से, हम नहीं बताएंगे. आप कहीं भी पैदा हुए, आपका बर्थडे जहां पैदा हुए वहां मनता है या आप जहां प्रेजेंट है वहां पे मनता है? बस ये जवाब दूंगा. मैं जिस गांव में जहां पैदा हुआ मेरे घर में कोई नहीं रहता, मेरा कोई बर्थडे थोड़ा ना मनाएगा वहां पे. और मना भी लो मन, मैं दिल्ली में बैठा, मेरे बच्चे जाके मुझे दिल्ली में बैठा के और बर्थडे मेरे गांव में मनाए, तो मजाक हुई है क्या हुआ? ये तो मजाक होगी ना. श्री माता जी निर्मल धाम में है या तो आप कौन नहीं है? लोग आते हैं निर्मल धाम में, श्री माता को प्रणाम करते हैं, बोले हम पूजा में जा रहे हैं बर्थडे पूजा में छिंदवाड़ा. कुछ फॉरनर भी थे, कुछ इंडियन भी थे. मुझे देख के ऐसी आई बाकी इसमें वाइब्रेशन चेक करने की जरूरत नहीं समझ. तो मतलब ये समझ रहे माँ यहाँ है. अब जब माँ यहाँ है तो फिर बर्थडे किसका मनाने जा रहे हैं वहाँ? और आप यकीन करेंगे दिल्ली NCR से लगभग 3,000 लोग छिंदवाड़ा बर्थडे मनाने गए. मैं आपसे सचमुच में शेयर करूँगा, मुझे लगा यार सारे लोग तो छिंदवाड़ा जा रहे, दिल्ली कौन आएगा? हमने इतनी बड़ी व्यवस्था कर रखी. फिर मैं सोचा यार हम एज ए कोऑर्डिनेटर हमारी ड्यूटी है व्यवस्था करना, कौन आ रहा कौन नहीं आ रहा ये तो हमारा कोई काम ही नहीं है. निर्मल धाम में 10,500 लोग पूजा में आए और दिल्ली NCR का कोई नहीं था, कहाँ से आए मुझे भी नहीं पता. मतलब जो ध्यान कर रहे थे जिनको कॉमन सेंस थी वो समझ रहे थे हमें जाना कहाँ है, वो वहाँ पर आ गए. और जो दिल्ली NCR के लोग थे ना वो वहाँ गए, सचमुच में इतना हल्कापन आ गया वहाँ. उसके बाद महसूस हुई कि इनको सीमाता ने जड़ पूछ के भेजा वहाँ, ये तो अच्छा हो गया यहाँ पे. अगर वो भी वहाँ रहते तो हमारी व्यवस्था नहीं थी उतनी, हमारे पास थी नहीं व्यवस्था उतनी. तो ये कॉमन सेंस की बात है, आप जहाँ रहते हैं आपका बर्थडे तो वहीं सेलिब्रेट होगा ना. मैंने सुदर्शन जी यहाँ हैं और इसके बच्चे बॉम्बे में इसका बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो मजाक होगी. इसमें तो चैतन्य भी चेक करने की जरूरत नहीं है. दूसरी बात, श्री माता ने अपनी पूरी लाइफ या तो कुछ बर्थडे बॉम्बे में सेलिब्रेट किए, नहीं तो सारे लास्ट के दिल्ली में ही सेलिब्रेट किए. तो वही बात मान लो जो माने की. जय श्री माता जी. There was one question that center coordinators say you should go there, you should go there, they are not go there. So what we should do? So these people should be told that you see what Shri Mataji has said in her speeches, what she has exhibited through her actions, and follow that because you have vibrations, you are your own guru. For example, I'll give you 2-3 examples. Nargol, Shri Mataji opened the Sahasrara of the universe. It is a good point to go and see the tree once. But did Shri Mataji do Christmas puja there? There was only one Diwali puja in 1995, and Shri Mataji was not happy going there because the leader who was there, who is not a regular Sahayogi, now he himself told me on his own. And regarding Ganapatipule, from 1985 to 2003, she has told in n number of speeches that you should come to Ganapatipule, you will get cleansed here very easily. This is a divine congregation of devas and all.
place of Ma Ganesha. Ganesha is in complete matured form here. This is the Pitadis of all the Ashtavinayakas here. So she has said so many things, and 9-10 days of seminars he used to do. So if somebody tells you that go to Nargol, don't go to Ganapatipule, or somebody says I will not sign Ganapatipule forms, marriage forms, despite Srimataji conducting so many sage marriages here and solemnizing so many sage marriages here. So if somebody says that, then I think you should be your own master and judge on vibrations what you should follow. Second thing is, Nirmal Dham, she always used to do birthday pujas in early 70s. She used to have in Mumbai most of the birthday pujas, then 80s. And then when Nirmal Dham came into being, she did almost all birthday pujas there. And she said that all the embassies are here, and when I do my when puja is done here, vibrations go to all the embassies and it gets to all over the world. Now if you don't do birthday puja there, and if you do birthday puja at Linga Chindwada, which in 2008 when the first puja was there and I had gone there, the nurses are there, the drivers are there, I have at least a dozen witnesses. And in fact, the leader that time who was there, he told me Srimataji doesn't want to go into her bungalow type structure that was made there. She doesn't want to go there. And Srimataji has said about that place that yahan pe there are their vibrations are not good of that place, and my children will get hurt. So go from this place. And that leader used to hide the driver and the nurses, otherwise Srimataji said that take me away from here. So that place, that linga, that land which was bought, was not with Srimataji's desires. And that place, every year you do birthday puja and you tell people not to come to Nirmal Dham. You do birthday puja at linga at the cost of what Srimataji has exhibited by having pujas at Nirmal Dham. Then something is wrong. If somebody is instructing you that, I think you should be vocal enough to assert yourself, check the vibrations, be your own guru and say, I will not follow something wrong. And believe me, when we do something which are beyond the maryadas that Srimataji has given, or she has given clear instructions, then we are attracting negativities towards ourselves. So we should do what she has said. And now, I also worked for a national trust which was just formed at that point of time, and we did in all our innocence. But when, after 2005, first time people started coming to know about the trusts, we checked the vibrations. We first time we took out the trust deed of Life Eternal Trust Mumbai. That was the first trust deed written by Srimataji in 1972 and signed by herself. And we saw the objects and we realized this is much more than Sage Yoga. It is talking about rendering motherly protection to people, bringing about Satyuga, to save all the sadhak, to create a generation of self-realized people and all those. It is much, much beyond Sahaja Yoga. And we checked the vibrations. It was so cool. And then we checked the vibrations of trust who was trying to take all the other trust into itself in India. And we saw the objects and we saw the vibrations. You can also judge it. All the objects are political, social in nature. And there are only 6 objects of Sahaja Yoga which are twisted to show Srimataji in a very subservient form and twisted. I can actually give a presentation on this. So our reply is, follow what Srimataji has said, check your vibrations and be your own guru and do the needful. Don't follow something which somebody else is saying which might not be as per Srimataji's instructions. Jai Srimataji. Jai Shri Mataji. Jai Shri Mataji. Jai Shri Mataji. Jaisa ki aapne bataya aur hum log kyunki aam sahaji hain aur kuch baaton se hum logon ko dikkat hoti hai aur jaise abhi pata ye chala ki kai tarah ke trust hain sahyog mein to jaisa hum logon ko mehsoos hota hai ki sabhi trust kareeb kareeb अच्छे काम कर रहे हैं हम लोगों की नज़र में चाहे निर्मल धाम हो या दिल्ली में और कहीं हो बॉम्बे में भी हो यहाँ भी हो
सभी जगह अच्छे कार्य हो रहे हैं और सबका ऑब्जेक्ट एक ही है, तो हमारा अपना सुझाव है कि क्यों न सभी ट्रस्ट मिलकर के एक समन्वय समिति बना लें और वो मिल करके आपस में मिल करके एक निर्णय लें और वो सबको दें। इससे संबंधित एक प्रॉब्लम मेरे साथ हुई थी, पिछले 2 साल पूर्व मैं निर्मल धाम गया था, वहाँ पे स्टेज से एक वरिष्ठ सजी ने ये कह दिया कि निर्मल धाम, अरे आप सब लोग को गणपति फुले नहीं जाना है, माँ ने मना किया है। फिर भी हम लोगों का मन नहीं माना, बार बार मैं इस चीज़ को अपने सीनियर से बात किया, लेकिन व्यक्तिगत तौर से सभी सीनियर्स उन्हीं में से ये उन्होंने कह रहे थे कि नहीं नहीं आप गणपति फुले जा सकते हैं, आप तो सहयोगी हैं, जा सकते हैं, लेकिन वो जहाँ स्टेज पर पहुँचते थे वो मना करना शुरू कर देते थे। ऐसा लगता है कि सब लोग जो है आपस में एक बार मिल करके एक समन्वय समिति बना लें, वो मेरे ख्याल से ज़्यादा अच्छा होगा। जय श्री माता जी। मेरा यही कहना है अपने भाई से कि देखिए सत्य और असत्य में मिश्रण नहीं हो सकता है। श्री माता जी की जो टीचिंग्स है और जो टीचिंग्स उनके विरुद्ध है उसमें मिश्रण नहीं हो सकता है। जहाँ तक सहयोगी का सवाल है, हम सब एक हैं, सहज के कार्य के लिए हम सब एक ही दिशा में देखते हैं, पर जो श्री माता जी ने नहीं बोला है करने के लिए वो हम नहीं करेंगे, उस जगह पे कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं हो सकता है। राइट, जय श्री माता जी। एक लास्ट क्वेश्चन है, 2019 और 2021 कोविड हो गया था, इस समय में काफ़ी अभी जो हेल्थ सेंटर में काफ़ी सहयोगी लोग बीमार पड़ रहे हैं, इसका कारण है ये लोग बोलते हैं हम सुबह 4 बजे का मेडिटेशन करता है, शाम का 5 बजे का मेडिटेशन ऑनलाइन करता है और रात का मेडिटेशन करता है, फूड शॉक करता है, फिर भी बीमार पड़ रहा है, बट ये लोग कलेक्टिविटी में नहीं जा रहे हैं, बोलते हैं हम कलेक्टिव है। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इसका जवाब चाहिए। श्री माता जी ने कहा है कि जब तक आप कलेक्टिव हो और कलेक्टिविटी में आते हो, देर इज़ नथिंग रॉन्ग विथ यू, इवेंचुअली आप क्लेंस्ड हो जाओगे, आपके प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे। सारी प्रॉब्लम की शुरुआत होती है जब हम कलेक्टिविटी में नहीं रहते हैं या उससे कट जाते हैं, और जब बाधा आती है तो सबसे पहले आप कलेक्टिविटी से ही कोई कारण से हटते हो। तो हमें कलेक्टिविटी में रहना है, सेंटर्स में जाना है, पूजाज अटेंड करनी है, जहाँ आपके कलेक्टिव जो भी गैदरिंग होती है उसमें जाना है। जब तक आप कलेक्टिव हो आपको प्रॉब्लम्स नहीं आएगी, और आएगी तो भी यू आर प्रोटेक्टेड। और बेसिक चीज़ें जो श्री माता जी ने बताई है, रोज़ ध्यान करना है, स्पीचेस सुनने हैं, जहाँ जो ज़रूरत है वो ट्रीटमेंट करना है, और सब चीज़ संतुलन में करना है। ये नहीं कि हम एक्सट्रीम तरीके से चले जाएं, दिन में 4-5 बार ध्यान करें, सुबह ये वीडियो फॉलो करें, दोपहर में उसका फॉलो करें, शाम रात को इसका करें, सारे दिन हम ध्यान करें। सहज योगा सिर्फ संतुलन में ही करना है, एक्सट्रीम में नहीं जाना है, संतुलन में ही सारा कार्य होने वाला है। आप फुट सॉकिंग नॉर्मल तरीके से एक ही बार करना पर्याप्त है, आप अगर बीमार हो कभी जरूरत पड़ी तो दूसरी बार कर लीजिए, ये 3-4 बार फुट सॉकिंग क्या होता है समझ में नहीं आया। ट्रीटमेंट भी आपको एक ही पर्टिकुलर ट्रीटमेंट बार बार नहीं करना है, और जो हेल्थ सेंटर में जो बताई जाती है वो पेशेंट्स के लिए चीज़ें हैं, एज नॉर्मल सहयोगी हमें हमारे नॉर्मल ट्रीटमेंट्स करने हैं, और सब चीज़ संतुलन में बैलेंस में रह के करना है विदाउट एक्सट्रीम्स। और कलेक्टिविटी के बारे में एक आदिशक्ति पूजा की स्पीच है, श्री माता जी बोलती है आई एम कलेक्टिव बीइंग ऑफ ऑल ऑफ यू, और आपको कलेक्टिव में ध्यान करना है, सिर्फ घर में बैठ के आप ध्यान करते हो दैट इज़ नॉट सफिशिएंट, आपको कलेक्टिव में भी ध्यान करना है। जय श्री माता जी। जय श्री माता जी। श्री माता ने बार बार कहा है सहयोग केवल सामुक्ता में, अगर आप सामुक्ता में जाएंगे, आज आप कोरोना काल से पहले उठा लो, जो आप निरंतर सेंटर जाते थे तो कितने लोग बीमार होते थे, नहीं होते थे, क्योंकि हम सामूहिक थे। कलेक्टिव, कलेक्टिविटी में क्या है ना, हमारे चक्र एक दूसरे के चक्र से एनर्जी लेते हैं, और ऑनलाइन जो सिस्टम है ना, मुझे तो कई बार ये लगता है ये ऑनलाइन सिस्टम श्री माता जी की माँ ने जो है ना छलनी लगा रखी सहयोग में छानने की, जिनको सहयोग में रखना वो सेंटर अटेंड कर रहे हैं और जिनको बाहर करना शायद वो ऑनलाइन पर लग कर चले जाएंगे, लेकिन बात यह है कि उनको भी हमने बचाना है, कोशिश करनी है, चूँकि सहयोगी है कितने,
पूरी दुनिया में कितने गिने चुने, आप देख लो आपके मोहल्ले में आपके शहर में कितने सहयोगी हैं। अगर ये थोड़े बहुत है और ये भी चले गए तो कहीं ना कहीं हम सबका नुकसान होगा और हमारी स्थिति भी डाउन जाएगी। तो आप लोग सबको समझाइए, क्योंकि जो माँ ने कहा कि सामूहिकता में ही तुम्हारी सफाई है, सामूहिकता ही तुम्हारे अस्पताल है, सामूहिकता में ही हमारा सबका उत्थान है। अगर उत्थान पाना है, बीमारियों से बचना है और आनंद को पाना है, निरानंद को पाना है, तो सामूहिकता में जाना ही पड़ेगा। और आप जाइए और सामूहिकता में मेहनत कीजिए, एक दूसरे को चैतन्य दीजिए, एक दूसरे के चक्रों को साफ कीजिए। मेरे ख्याल से हम चक्रों पे, नाड़ियों पे वाइब्रेशन देने में भी जो है ना डरने लगे। मैं एक शहर में गया, मैं वहाँ पर देखा, मुझे कुछ थोड़ी दिक्कत थी, मैं कहा यार थोड़े वाइब्रेशन आप दे दो, उन्हें दिए ही नहीं। माँ क्या बात है, बोले पकड़ आ जाएगी। अरे मैं कहा सहयोग में वाइब्रेशन देने से तो उत्थान है, अगर तुम भी साफ नहीं होंगे तो उठ जाओगे। एक दूसरे को चैतन्य दीजिए, चक्र को साफ कीजिए और मेहनत कीजिए एक दूसरे पर, और सामूहिक रहिए, कलेक्टिव रहिए। जय श्री माता जी। हेलो सुदर्शन जी, अगर आपके पास टाइम हो तो जो ये ऑब्जेक्ट क्लॉज की प्रेजेंटेशन कह रहे हैं तो अगर आप दे सके तो सबके लिए बहुत अच्छा रहेगा, हमारा ये सुजेशन है। चेष्टा करते हैं, अगर कल कर सकते हैं तो। जय श्री माता जी। समय की पाबंदी है और हमें बहुत सारे सवाल है, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, बट टाइम हमारे पास लिमिटेड है, तो ये पैनल डिस्कशन यहाँ पर हम एंड करते हैं। आपके जो भी सवाल है आप ध्यान में पूछ लीजिए, शायद 90% लोगों को तो आराम से उसका जवाब मिल जाएगा। सो आई थैंक ऑल पैनलिस्ट्स और समय देने के लिए, और श्री माता जी आपके आशीर्वाद से और आपके गाइडेंस से सारे प्रश्नों के और जो भी सवाल सहयोगियों के मन में है उसके जवाब आशा है कि मिल गए होंगे। सो थैंक यू वेरी मच। कुछ कल्चरल प्रोग्राम्स बाकी है, हम तुरंत उसको कंटिन्यू करेंगे। जय श्री माता जी। यह डांस परफॉर्मेंस है उल्लासनगर कलेक्टिविटी का, हम जरूर एंजॉय करेंगे। चालू करा, सांगू चालू करू का, चांगलं सांगायचं चालू। चला जय श्री माता जी, प्ले कर, प्ले कर। Thank you.
जोरदार जोरदार तालियां चाहिए. पॉइंट टू बी नोटेड दैट ऑल सिस्टर्स आर 50 प्लस. सच एनर्जेटिक डांस. विकी परदेशी जी ऊपर आइए प्लीज. A big round of applause, please. Thank you. Ek dance performance hai. Rakhi Kumari from Lucknow. Dance on a song Deva Shri Ganesha. जयश्री माता जी. श्री गणेश दली जी प्लीज राखी कुमारी को फेलिसिटेट करेंगे. वड़गांव शेरी कलेक्टिविटी पुणे यहाँ पर प्रस्तुत करेंगे भजन्स.
यांचं फेलिसिटेशन योगीराज देवकर. Hello, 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 hello. Thank you.
वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समर्पितः निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वर गुरु सर्वमंगलमांगल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यम्बके गौरी नारायणी नमोस्तुते श्री आदि शक्ति माताजी श्री निर्मला देवे नमो नमः। जय श्री माताजी। आज यहाँ पर परम पूज्य श्री माताजी की परम कृपा से वडगांव श्री कलेक्टिव की ओर से एक तीन भजन यहाँ पर श्री माताजी के चरणों में प्रस्तुत करेंगे, जिसके लिए मेरे जो सहयोगी है ढोलक के ऊपर राधेश्याम यादव गुना से जो है अंकल, ये हमारे ढोलक के लिए यहाँ पर है, उनके लिए जरा ताली बजाएंगे। वैसे मेरे पीछे कोरस के लिए शंकर मांडवी जो वनी से यहाँ पर आए हैं वो भी मुझे कोरस देंगे। मेरे पीछे जो बैठे हैं प्रमोद जावड़ी जो पुना से आए जो ताल की संगत देंगे यहाँ पर, और मेरे जो सर हैं तबले पे श्री युवराज कदम सर, ये भी यहाँ पर पुणे से आए, उनका भी यहाँ पर स्वागत। और मैं खुद हनुमंत वाघमड़े पुना से आपके सामने कुछ भजन श्री माता जी के चरणों में प्रस्तुत करता हूँ। गौरी के
जग राघवा करुणा करा जग राघवा शंभो Thank you.
एक शेवटचे भैरवी घेतो. Ah, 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 ah.
शाळा भरली Thank you.
थैंक यू वडगाव शहरी कलेक्टिविटी आपल्या सुंदर भजनाबद्दल. योगीराज देवकरजींना मी विनंती करतो की वडगाव शहरी कलेक्टिविटीचा त्यांनी सन्मान करा. थैंक यू जयश्री माता जी. यहीं पर आज का मॉर्निंग का कल्चरल इवेंट्स और सेमिनार प्रोग्राम यहीं पर संपन्न होता है. हम सब परम पूज्य श्री माता जी को धन्यवाद करते हुए नतमस्तक होकर प्रणाम करेंगे और बंधन लेंगे. शाम को 6:30 को अगले प्रोग्राम्स शुरू होंगे. जयश्री माता जी.